Hi guys, welcome to CA Final Advanced Management Accounts Crash Course. We are going to be having around 35 lectures of 2 hours each. We are going to be covering everything but slightly at a faster pace because it's a crash course. कोई ऐसे concepts I will not leave जो आपके portion के अंदर हैं. So everything will be done. But I will still advise that when I am trying to do the questions, okay, please pay lot of attention to it. क्योंकि आप selected the best of the questions that are there, तो आप ध्यान देना कि वो वाले questions आपको अच्छे तरीके से आते हों. टाइम मिले तो आप प्रैक्टिस प्लान भी कीजिएगा. ओआर इन डेप्थ आई एम ट्राइंग टू कवर. सो ओआर ऑल्सो मोस्ट ऑफ द थिंग्स इन एनी केस यू आर कवरिंग. एंड वन थिंग दैट यू ऑल विल नोटिस इन द नेक्स्ट 70 आवर्स दैट इज 35 लेक्चर्स इज दैट कोई फॉर्मूला नहीं होगा, कोई कुछ नहीं होगा. डायरेक्टली प्लेन लॉजिकल टीचिंग वी आर गोइंग टू बी डूइंग. ओके, कॉस्टिंग इज अ इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट. इन केस यू ऑल हैव नॉट लर्नड इट इन अ लॉजिकल मैनर, इट्स अ टाइम टू लर्न इट इन अ लॉजिकल मैनर. For those people who are doing costing, say for the first time, in any case, ऐसा कुछ भी नहीं होगा जो आपको समझ में वो नहीं आएगा. I am trying to teach as if it is new for each and everybody. Okay? Ensure कीजिएगा that if you do get time, आप practice manual भी करें of ICAI, that is required also. Okay? Being a crash course, मेरा speed वैसे भी थोड़ा सा वो ज्यादा ही होगा. But I guess you'll start to enjoy that particular speed after some time. It will help you to complete your examination paper in the time that is allotted. Welcome to the crash course. We will be starting now. चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं विद द क्रैश कोर्स. ओके, आप लोग एक बार अपने इंडेक्स पर वो आ जाइए. नाउ आपका दो मेजर टॉपिक्स जो है दैट इज ऑब्वियसली योर चैप्टर नंबर 2 दैट इज ऑफ मार्जिनल कॉस्टिंग. And then you have something called a standard costing. Now these will be still occupying great deal along with chapter number 4 that is internal pricing. Okay, so out of 100 marks, around 50 marks should be dedicated to those particular 3 topics for sure. Uske baad aapke jo OR ke topics hain, those are obviously starting from chapter number 9 and they go on till chapter number 13. Okay, so assignment, transportation, your LPP, simulation, CPM, but around what 25 to 30 marks aega. Rest should be the theory part, that in any case is part of your textbook. Okay, but that will not be done in the crash course, please. Okay, so abhi my main aim of doing this crash course is to make you well versed with whatever is your portion as such. Okay, obviously I cannot be saying this much is enough. Okay, because in our regular batches we do around twice of this. Okay, but then more or less whatever concepts are there, all those particular concepts I will be covering in this entire crash course. Okay, so after you do this, I will still recommend, in case you all have time, and you should be having time, so you should try to do your practice manual. That will be good for you. Okay, most of the questions that will be coming now should be around from the practice manual, because it's almost the end of the old course also, so those guys will not be trying many new things. Okay, we'll also be doing few things that can be coming. Ek balance scorecard karke concept hai that has started to come now in exams a lot. That also I'll try to cover in a different way. Okay, so let's start now. So one request, there'll be no phones use in the class, please. Phones will be strictly off in the class. There'll be no use of phones. After every 2 hours, we'll be stopping for some break. That could be either 10 minutes or half an hour break. Okay, so let's start. We are on to chapter number 1 and we will be starting now. Now, आपका जो फर्स्ट चैप्टर है दैट बेसिकली इज जस्ट एन इंट्रोडक्शन इन टू योर एंटायर सब्जेक्ट वेयर बाई वी इंट्रोड्यूस टू थिंग्स. वन ऑफ देम इज एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग, अदर ऑफ देम इज गोइंग टू बी कॉल्ड एज मार्जिनल कॉस्टिंग. दीज आर टू टेक्निक्स दैट आर देयर. तुम्हारा जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स है कैन बी ईदर प्रिपेयर्ड यूजिंग एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग और इट कैन बी प्रिपेयर्ड यूजिंग मार्जिनल कॉस्टिंग. ठीक है, नाउ एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग एंड मार्जिनल कॉस्टिंग, ये दोनों टेक्निक्स कैसे काम करता है तो सुनो. तुम्हारा एक रेगुलर कॉस्ट शीट जो IPCC का था दैट वॉज समथिंग लाइक दिस. डायरेक्ट मटेरियल कंज्यूम्ड, ओपनिंग स्टॉक, एड परचेजेस, लेस क्लोजिंग स्टॉक. देन यू कम अक्रॉस डायरेक्ट लेबर, यू कम अक्रॉस डायरेक्ट एक्सपेंसेस. एक बार ये हो जाएगा यू स्टार्ट टू अराइव एट डायरेक्ट कॉस्ट. याद रखना
डायरेक्ट कॉस्ट उसको हम लोग प्राइम कॉस्ट भी बोल देते हैं, दैट इज इनकर्ड फॉर एवरी यूनिट दैट यू मेक. मैं एक यूनिट बनाऊंगा मटेरियल फिर से लगेगा, एक यूनिट बनाऊंगा लेबर को फिर से मनी दूंगा, ओके एक यूनिट में बनाऊंगा डायरेक्ट एक्सपेंसेस का फिर से खर्चा होगा. लेकिन इसके बाद सम अदर टाइप ऑफ एक्सपेंसेस चार्ट. फर्स्ट हेड ऑफ एक्सपेंस इज ए फैक्ट्री ओवरहेड्स, ओके. उसके बाद वी स्टार्ट टू एडजस्ट आर WIP स्टॉक. उसके बाद आ जाता है फैक्ट्री कॉस्ट. उसके बाद अगर कभी कॉस्टिंग इन इंडिया, मतलब इंडिया के अंदर ICWA इंस्टीट्यूट इज दैट कंट्रोल्स कॉस्टिंग इन इंडिया, वो लोग बोलता है कि एडमिन इधर डालना चाहिए फैक्ट्री कॉस्ट के नीचे, उसके हिसाब से यू स्टार्ट टू अराइव एट योर नेक्स्ट कॉस्ट, दैट इज कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन. उसके बाद वी स्टार्ट टू एडजस्ट आर फिनिश गुड स्टॉक. सो एड ओपनिंग स्टॉक ऑफ फिनिश गुड्स, यू विल बी डिडक्टिंग क्लोजिंग स्टॉक ऑफ फिनिश गुड्स, ओके. एक बार ये वाला काम हो जाएगा, दिस विल बी COGS. उसके बाद एड योर लास्ट हेड ऑफ एक्सपेंस, दैट इज S&D. एक बार वो हो जाएगा, दिस विल गिव यू कॉस्ट ऑफ सेल्स. उसके बाद एड प्रॉफिट गेट सेल्स, ठीक है. ये जो है दिस इज ऑल कॉस्टिंग इन इंडिया, कॉस्ट शीट्स इंडिया के अंदर जो है ऐसा बनाया जाता है, ओके. जहां पर आपका जो एडमिन ओवरहेड्स है हमेशा इधर लिखा जाएगा, ठीक है. यही अगर आप लोग से लंदन में होते, ओके, वहां पे CIMA जो इंस्टीट्यूट है जो कॉस्टिंग वर्ल्ड वाइड कंट्रोल करता है, वो लोग बोलता है नहीं, एडमिन शुड बी रिकॉग्नाइज एज अ पार्ट ऑफ S&D कॉस्ट. सो दैट टाइम एडमिन विल स्टार्ट टू कम ओवर हियर. सो वेन एवर इन फ्यूचर इन द नेक्स्ट 10 डेज आई टेल यू कॉस्टिंग इन इंडिया, तो एडमिन कम्स ओवर हियर. इफ आई टेल यू कॉस्टिंग आउटसाइड इंडिया, इट विल बी कमिंग ओवर हियर. नाउ इफ सपोज एडमिन कम्स ओवर हियर, ओके, तो याद रखना इट इज पार्ट ऑफ कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, मतलब इट विल गेट डिपेंडेंट अपॉन क्वान्टिटी प्रोड्यूस्ड. बट इफ आई एवर टेल यू नो नो नो, इन दिस पर्टिकुलर केस जो आपका एडमिन है वो ऊपर नहीं आएगा, वो इधर आ जाएगा, दैट टाइम इट विल गेट डिपेंडेंट अपॉन क्वान्टिटी सोल्ड, ठीक है. अभी वट वी ऑल आर स्टार्टिंग इज समथिंग कॉल्ड इज एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग. मेरे को तुमको एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग पूरे सिलेबस के अंदर दो जगह पर तो वो सिखाना है, एक इस चैप्टर के अंदर, एक एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग के अंदर, तभी मोटे वाला होगा, ओके. अभी पर्पज जो है वो अलग है. तो सुनो कुछ ऐसा, एब्जॉर्प्शन रेट इज द मेन क्रक्स हाउ एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग वर्क्स, ओके. अभी एब्जॉर्प्शन रेट क्या होता है तो सुनो, उससे पहले वी ट्राई टू से आप एक यूनिट बना के बेचोगे तो डायरेक्ट मटेरियल हर यूनिट के लिए स्पेशली लगने वाला है, डायरेक्ट लेबर हर यूनिट के लिए स्पेशली वो लगने वाला है, डायरेक्ट एक्सपेंसेस हर यूनिट के लिए वो लगने वाला है. अभी उसके बाद आ जाते हैं फैक्ट्री ओवरहेड्स. इफ यू कैन एवर ट्राई टू बाइफरकेट, आई कैन से फैक्ट्री ओवरहेड्स कुड बी से ऑफ टू टाइप्स, वेरिएबल एंड फिक्स्ड, ओके. वेरिएबल फैक्ट्री ओवरहेड्स हर यूनिट के लिए लगता है, लेकिन फिक्स्ड ओवरहेड्स हमेशा कंपनी के लिए लगता है. फिक्स्ड ओवरहेड्स इज नॉट एनी यूनिट बेस्ड, इट इज पीरियड बेस्ड, ओके. सो वेन एवर यू इनकर फिक्स्ड ओवरहेड्स, ओके, यू डोंट इनकर फिक्स्ड ओवरहेड्स फॉर एनी यूनिट, यू इनकर फिक्स्ड ओवरहेड्स फॉर द कंपनी. फैक्ट्री का रेंट होगा, डिप्रिसिएशन होगा, ऑल दीज थिंग्स आर फिक्स्ड कॉस्ट. तो क्या हुआ, देयर वाज समथिंग दैट केम इनटू बीइंग दैट वाज एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग, ऑल्सो वर्ल्ड वाइड एक्चुअली कॉल्ड एज ट्रेडिशनल कॉस्टिंग, ओके. अब ये जो ट्रेडिशनल कॉस्टिंग था ये कैसे काम करता है, ट्रेडिशनल कॉस्टिंग का ऑब्जेक्टिव बस इतना ही है, आपका फिक्स्ड ओवरहेड्स होगा, फिक्स्ड ओवरहेड्स हमेशा किसके लिए लगता है, कंपनी के लिए, बट सम पार्ट ऑफ फिक्स्ड ओवरहेड्स हैज टू बी चार्ज टू एवरी यूनिट दैट यू विल मेक एंड सेल. मेरे हर एक यूनिट की कॉस्ट के अंदर कंपनी का जो भी कॉस्ट है इंक्लूडेड तो होना चाहिए, ओके. वो चीज तुम्हारे लिए कौन करवा के देगा, एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग. तो एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग का अपने लिए एक ही एम है, इट विल हेल्प यू टू पुट फिक्स्ड ओवरहेड्स ऑफ द कंपनी इनसाइड ईच एंड एवरी यूनिट दैट यू ऑल मेक. बस दैट्स इट, दैट इज व्हाटएवर वी आर ट्राइंग टू बी डूइंग एज सच, ओके. तो सुनो एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग काम कैसे करता है, इट वर्क्स विद द हेल्प ऑफ समथिंग कॉल्ड एज एन एब्जॉर्प्शन रेट, ओके. एब्जॉर्प्शन रेट ऑल्सो कॉल्ड एज रिकवरी रेट, ऑल्सो कॉल्ड एज एप्लीकेशन रेट, ठीक है. हाउ डू यू कंप्यूट इट, इट इज एज सिंपल एज बजटेड ओवरहेड्स डिवाइडेड बाय बजटेड लेवल ऑफ एक्टिविटी. बजटेड ओवरहेड्स का मतलब क्या होता है, फर्स्ट डे आप सोचो आपका फिक्स्ड ओवरहेड्स का खर्चा कितने रुपीस का होगा, जितना भी होगा एक लिस्ट बनाओ, इस साल के ना ये खर्चा होगा, ये होगा, ये होगा, ये होगा, जो भी है उसका एक टोटल वो मार दो, ओके, दैट विल गिव यू दिस फिगर. सेकंड, इस साल के अंदर सोचो कितने यूनिट्स बनाओगे, ठीक है. सपोज मैंने न्यूमरेटर सोचा से 1 लाख, ओके, मैंने डिनोमिनेटर सोचा से 25,000, ओके. सो माई एब्जॉर्प्शन रेट विल बी 4 पर यूनिट,
ये फोर पर यूनिट का मतलब क्या होता है कि अगर एक यूनिट बनता है आप उसको चार रुपया का फिक्स्ड ओवरहेड चार्ज कर दो। दिमाग में हमेशा एक चीज ख्याल में वो रखने का, यू डू नॉट इनकर फिक्स्ड ओवरहेड्स फॉर एवरी यूनिट बिकॉज दीज आर फिक्स्ड कॉस्ट, बट यू चार्ज इट फॉर एवरी यूनिट। ओके, तो एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग आपके लिए एक ही काम वो करके वो देगा, इट विल हेल्प यू टू पुट फिक्स्ड ओवरहेड्स ऑफ द एंटायर कंपनी इनसाइड ईच एंड एवरी यूनिट दैट यू ऑल मेक। ओके, तो पहले मेरे दिमाग में वो आता था फिक्स्ड ओवरहेड्स, 1,00,000 रुपए का खर्चा होगा पूरे साल के लिए, लेकिन अब मैं क्या सोच लेता हूं, इट विल बी एट द रेट ऑफ 4 पर यूनिट। ओके, अगेन 4 मार्क्स ओनली अ रेट, इट इज ओनली जस्ट अ रेट। मैं एक यूनिट बनाऊंगा, जेब से 4 रुपया निकालकर खर्चा नहीं करता है। ओके, फिक्स्ड स्टोरेज का जब भी खर्चा होगा शायद लमसम के अंदर ही होगा। ओके, बट दिस गिव्स यू अ वे हाउ टू चार्ज फिक्स्ड स्टोरेज टू ईच एंड एवरी यूनिट एज सच। ओके, ये जो मैंने 25,000 लिखा, अगर आप लोग कभी डिनोमिनेटर यूनिट्स के अंदर लिखते हो दैट विल बी कॉल्ड एज आउटपुट मेथड। ओके, आउटपुट मेथड शुड बी ओनली फॉलोड व्हेन कंपनीज मैन्युफैक्चर वन सिंगल टाइप ऑफ प्रोडक्ट। क्यों? जरा सोचो इस मेथड का इंपैक्ट क्या होगा। सर मैं जो भी यूनिट बनाऊंगा उसको 4 रुपए का फिक्स कॉस्ट वो लगेगा, मतलब ईच एंड एवरी यूनिट विल बी गेटिंग सेम फिक्स ओवरहेड्स का कॉस्ट। ओके, एग्जांपल हम लोग सिर्फ ऐसा स्केल बनाता है तो हर एक स्केल सेम है। ओके, तो हर एक स्केल को फिर फिक्स ओवरहेड्स भी सेम ही चार्ज वो हो जाना चाहिए। ओके, यू फॉलो आउटपुट मेथड, ईच एंड एवरी यूनिट विल बी गेटिंग सेम कॉस्ट, वो कॉमन सेंस है, ठीक है। बट अदरवाइज वी ऑलवेज से आउटपुट मेथड शुड नॉट बी फॉलोड, क्योंकि शायद आजकल कोई भी कंपनी एक सिंगल प्रोडक्ट नहीं बनाएगी, दे विल बी मैन्युफैक्चरिंग वेरियस टाइप ऑफ प्रोडक्ट। से अ कंपनी लाइक से सैमसंग, इट मैन्युफैक्चर्स अ लैपटॉप, अ टैबलेट, अ मोबाइल फोन, अ कंप्यूटर, अप एंड सो ऑन। इन लैपटॉप्स ऑल्सो दे विल बी मैन्युफैक्चरिंग सो मेनी टाइप्स हियर। ओके, तो हर एक प्रोडक्ट तुम्हारा अलग है। ओके, सो ट्राई टू गिव देम डिफरेंट अमाउंट ऑफ ओवरहेड्स। ओके, तो इफ एवर आउटपुट मेथड डज नॉट सूट यू, आई हैव 5 अदर मेथड्स टू सिलेक्ट फ्रॉम। यू हैव समथिंग कॉल्ड एज मशीन आर मेथड, समथिंग कॉल्ड एज लेबर आर मेथड, समथिंग कॉल्ड एज लेबर कॉस्ट, समथिंग कॉल्ड एज मटीरियल कॉस्ट, एंड फ्रैंकली द लास्ट वन एवर, ओके, दैट वाज समथिंग कॉल्ड एज प्राइम कॉस्ट मेथड। इनके अलावा और कोई मेथड्स कभी इन्वेंट ही नहीं हुए, दीज आर द ओनली मेथड्स दैट आर देयर। एग्जाम्पल आई विल ट्राई टू गिव यू द डेमो ऑफ से 2 ऑफ देम। मशीन आर मेथड के अंदर व्हाट आई विल बी डूइंग, एक तो याद रखना, इफ आई एम फॉलोइंग एनी अदर मेथड एक्सेप्ट आउटपुट मेथड, दैट इटसेल्फ टेल्स यू दैट आई एम मैन्युफैक्चरिंग मोर देन वन टाइप ऑफ प्रोडक्ट, वरना मैं आउटपुट मेथड ही फॉलो करता। तो अभी आप एक काम जरा करो, BLA के अंदर, BLA मतलब बजटेड लेवल ऑफ एक्टिविटी। ओके, तो अभी आप ये सोचो आपके सारे प्रोडक्ट्स मिला के इस साल कितने मशीन आर्स लेंगे। मेरे को लगता है मेरे सारे प्रोडक्ट्स मिला के इस साल 50,000 मशीन आर्स विल टेक। ओके, तो मेरा एब्जॉर्प्शन रेट कितने रुपीज का आ जाता है, 2 पर मशीन आर। ये 2 पर मशीन आर का मतलब क्या होता है, कोई भी प्रोडक्ट को बनाने के लिए 1 मशीन आर लगता है, चार्ज 2 रुपीज एज ओवरहेड्स। मेरा एक प्रोडक्ट था एक्स, उसको बनाने के लिए 10 घंटे लगता है, उसको आई विल बी चार्जिंग 20। एक और प्रोडक्ट है वाई, उसको बनाने के लिए 30 आवर्स लगता है, 30 × 2 आई विल बी चार्जिंग 60। तो जैसे जैसे प्रोडक्ट्स को ज्यादा ज्यादा आवर्स लगता रहेगा एट दैट टाइम ओवरहेड्स भी ज्यादा लगता रहेगा। जैसे मशीन आर वैसे लेबर आर, लेबर कॉस्ट का चलो एग्जाम्पल आई विल गिव इट टू यू। आप ऐसे भी कर सकते हो, सर जो डिनोमिनेटर है ना मेरे को यूनिट्स के अंदर लिखना है, ना मेरे को मशीन आर्ट्स के अंदर वो लिखना है, ना मेरे को लेबर आर्ट्स के अंदर लिखना है, आई कैन राइट इन टर्म्स ऑफ लेबर कॉस्ट ऑल्सो। मेरे को लगा इस साल का मेरा लेबर कॉस्ट का खर्चा 2,00,000 रुपीज का होगा, तो बॉस ये भी रुपीज है, ये भी रुपीज है, स्लाइटली बेटर, नॉट कंपल्सरी, यू कन्वर्ट इट इनटू अ परसेंटेज। My absorption rate comes to 50% of labor cost. 50% of labor cost का मतलब क्या होता है, कोई भी product को बनाने के लिए अगर 100 रुपया का labor cost लगता है, charge 50 rupees as overheads. कोई एक product था मेरा Z, okay, उसको बनाने के लिए 500 रुपए का labor cost लगता है, तो आप उसको 250 rupees का overheads charge कर दो। कोई एक product है suppose P, उसको बनाने के लिए 1,000 रुपए का labor cost लगता है, charge 500 rupees as overheads, so on and so forth. So you can predict BLA in terms of labor cost also. You can predict it in terms of material cost also. You can predict it in terms of prime cost also. These are 6 alternate methods which are famous. Out of the 6 methods, you have to follow one of them. ठीक है? Now this is introduction. Absorption costing क्यों आया? Basically अपना purpose क्या था? आप कोई product बनाते हो,
आपको उसका कॉस्ट तो मालूम होना चाहिए. कॉस्ट के अंदर देयर विल बी टू टाइप्स ऑफ कॉस्ट यार, वेरिएबल कॉस्ट. वेरिएबल कॉस्ट के लिए दिक्कत नहीं आता क्योंकि वेरिएबल कॉस्ट डायरेक्टली गेट्स इनकर्ड फॉर एवरी यूनिट. लेकिन फिक्स कॉस्ट का दिक्कत आता है. फिक्स कॉस्ट का दिक्कत तुम्हारे लिए कौन सॉल्व करेगा? एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग. इट विल हेल्प यू टू पुट फिक्स्ड ओवरहेड्स इनसाइड ईच एंड एवरी यूनिट. ठीक है. अभी एज बिजनेस स्टार्टेड टू डेवलप, लोगों ने क्या करना स्टार्ट किया, ये जो एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग था ना, उसका मोटिव वो बदल दिया. दे टर्न्ड एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग इनटू एन अकाउंटिंग सिस्टम. ओके, इनटू एन अकाउंटिंग सिस्टम का मतलब क्या है, ध्यान से भी जरा सुनना. सपोज फॉर अ स्मॉल एग्जांपल, आउट ऑफ ऑल द मेथड्स, से दैट आई वांट टू फॉलो से द फर्स्ट मेथड, आउटपुट मेथड. ठीक है. तो मैंने सोचा इस साल के अंदर कितना यूनिट्स में बनाऊंगा. सपोज मैंने सोचा इस साल के अंदर से 25,000 यूनिट्स बनाऊंगा. ठीक है. तो एब्जॉर्प्शन रेट आ जाता है 4 पर यूनिट. ओके. तो लोगों ने अभी इस चीज का अकाउंटिंग सिस्टम कैसे तो वो बनाया. अभी ये लोगों ने क्या बोलना स्टार्ट कर दिया, जो ट्रेडिशनल कॉस्ट अकाउंटेंट्स हैं, दे ऑल हैड स्टार्टेड टू से, आज से इस 4 पर यूनिट का एक और मतलब भी है. आज तक मतलब क्या था, आप जो भी यूनिट वो बनाओगे उसके अगेंस्ट अगर कोई आपको पूछता है हाउ मच आर यू इनकरिंग फिक्स्ड ओवरहेड्स पर यूनिट, आई विल से बॉस आई एम नॉट इनकरिंग फिक्स्ड ओवरहेड्स पर यूनिट, आई विल बी चार्जिंग 4 रुपीज टू ईच एंड एवरी यूनिट. ओके, आज तक ये मतलब था. बट नाउ दीज गाइस से नो, आप इससे ना अपना बुक्स ऑफ अकाउंट्स भी बनाओ. बुक्स ऑफ अकाउंट्स आप कैसे बनाओगे, वो लोगों ने क्या बोलना स्टार्ट किया, जब भी एक यूनिट बनाओगे आप अपने अकाउंट्स के अंदर, चाहे कॉस्टिंग हो चाहे आपका नॉर्मल अकाउंट्स हो, पुट 4 रुपीज एज फिक्स्ड फैक्ट्री ओवरहेड्स. ओके. तो एग्जांपल के तौर पे अगर सपोज मैं कॉस्ट शीट बना रहा हूं, जब भी मेरा एक यूनिट बनेगा आई विल राइट 4 रुपीज ओवर हियर. अगर आज आपने एक यूनिट बनाया है तो 4 रुपए लिखा जाएगा, 2 यूनिट बनाया है तो 8 रुपए लिखा जाएगा, अगर 100 यूनिट तो वो बनाया है तो 400 रुपए लिखा जाएगा. ओके. तो ऐसे करते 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 आप लोगों को एक अमाउंट मिल जाएगा. दैट अमाउंट विल बी नथिंग बट अमाउंट चार्ज्ड इन योर बुक्स ऑफ अकाउंट्स. दैट अमाउंट चार्ज इन योर बुक्स ऑफ अकाउंट्स कम्स टू बी नोन एज विच अमाउंट, एब्जॉर्ब्ड अमाउंट. कई लोग इसको रिकवर्ड अमाउंट भी बोल देता है, कई लोग इसको अप्लाइड अमाउंट भी बोल देता है. ठीक है. तो मैंने सोचा था कितना यूनिट्स बनेगा, 25,000, वो तो सोचा था, जाने दो. सपोज सच्ची के अंदर 30,000 यूनिट वो बना, जब भी एक यूनिट बनाता था 4 रुपीज चार्ज कर देता था, तो साल के एंड तक वी वुड हैव चार्ज कितना रुपीज यार, 120,000. ओके. दिस इज एब्जॉर्ब्ड अमाउंट. साल खत्म हुआ, एब्जॉर्ब्ड अमाउंट तो मिल गया. साल खत्म होएगा तो एक और अमाउंट भी मिल जाएगा. कौन सा अमाउंट? एक्चुअल अमाउंट. एक्चुअल अमाउंट का मतलब, एक मिनट, फर्स्ट डे आपका प्रिडिक्शन क्या था, इस साल फिक्स्ड ओवरहेड्स का खर्चा कितने रुपीस का हो जाएगा, 1 लाख. सपोज सच्ची के अंदर 1,30,000 रुपीस का हुआ. ओके. बस वंस यू डू दिस पर्टिकुलर थिंग, ओके, ये तुम लोगों ने आईपीसीसी के अंदर वो कर रखा है, ये जो 10,000 रुपीस है विल बी नथिंग बट अंडर या ओवर एब्जॉर्प्शन. ओके. तो याद रखना, अंडर या ओवर एब्जॉर्प्शन इज नॉट द डिफरेंस बिटवीन बजटेड फिगर एंड एक्चुअल फिगर. It is a difference between which particular two figures, absorbed figure and actual figure. Okay. तुमको मैंने fixed overheads का 3 figures वो बताया है. First day क्या predict किया था, कितना खर्चा होगा, 1 lakh. Last day पता चला कि कितना खर्चा हुआ है, 1,30,000. और बीच में एक और figure भी आ गया, 1,20,000. मेरे को जरा बोलो, 1,20,000 जो है, सोच समझ के बोलना, will be known to you on the first day के last day. Although absorption rate is known to you on the first day, but you will be getting absorbed amount when you know your actual output. Okay, तो actual output तो साल के end में ही पता चलेगा. ठीक है. तो under या over absorption will be the difference between these particular two figures. Okay, under या over absorption मिल जाएगा आपके IBCC के ना 3 method से how to be treating it. या आप उसको carry forward कर लो to the next year. First option. सेकेंड, या आप उसको कॉस्ट ऑफ सेल्स के अंदर एडजस्ट कर लो. कॉस्ट शीट के अंदर कॉस्ट ऑफ सेल्स आएगा, वहां पे लिख देना एड अंडर एब्जॉर्प्शन. या फिर आप उसके लिए सप्लीमेंट्री मेथड फॉलो कर लो. सप्लीमेंट्री मेथड का मतलब आई विल टीच यू इन द क्वेश्चन ओनली दैट वी आर अबाउट टू बी डूइंग. ठीक है. सो दीज आर द 3 मेथड्स विच आर देयर. आउट ऑफ द 3 मेथड्स यू सिलेक्ट 1 मेथड एंड यू फिनिश ऑफ योर कॉस्ट शीट. ओके. दैट इज हाउ बुक्स ऑफ अकाउंट्स आर प्रिपेयर्ड. तो एक मिनट, स्टेप्स कुछ ऐसे हुआ. फर्स्ट डे पर BOH सोचो, BLA सोचो, एब्जॉर्प्शन रेट सोचो. एब्जॉर्प्शन रेट मिल जाएगा जब भी तुम्हारा प्रोडक्शन स्टार्ट होएगा, एब्जॉर्प्शन रेट अप्लाई करो. साल के एंड में एब्जॉर्ब्ड अमाउंट मिल जाएगा, साल के एंड में एक्चुअल अमाउंट भी मिल जाएगा, साल के एंड में अंडर या ओवर एब्जॉर्प्शन भी मिल जाएगा. अंडर या ओवर एब्जॉर्प्शन का ट्रीटमेंट सोच के अपना कॉस्ट शीट फाइनलाइज कर लो. दैट इज हाउ एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग वर्क्स. ठीक है. एक लास्ट चीज जो अभी तक मैंने वो नहीं बताया, एज आई टोल्ड एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग इज ऑल्सो कॉल्ड एज ट्रेडिशनल कॉस्टिंग. अभी ये जो ट्रेडिशनल अकाउंटेंट्स थे ना, ये लोग हमेशा क्या बोलते थे, ध्यान से सुनना, ये लोग बोलते थे कि ना
absorption costing should only apply to overheads, first rule. Second rule, it should only apply to fixed overheads, second rule. Third, it should only apply to those fixed overheads which are dependent upon production. It should not apply to those overheads which are dependent upon sales. वो इनके ना छह मेथड्स के नाम के हिसाब से भी पता चलता है. अपने छह मेथड के नाम क्या थे? आउटपुट, कितना प्रोड्यूस करोगे, मशीन आर, लेबर आर, दीज आर हेल्प यू टू प्रोड्यूस. उसके बाद मटेरियल, लेबर कॉस्ट या प्राइम कॉस्ट, यार इनका व्हेनेवर यू प्रोड्यूस. क्योंकि ओल्डन डेज के अंदर ना इट यूज टू बी अ सेलर्स मार्केट, तो तभी ना बिजनेसमैन मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज बहुत कम होती थी. ओके, तो ट्रेडिशनल बिजनेस के हिसाब से एवरीबडी यूज टू बी सेइंग दैट यू कैन ऑलवेज एस्टिमेट व्हाट विल यू डू, यू कैन नेवर एवर एस्टिमेट व्हाट द कस्टमर विल डू. तो तुम्हारे हाथ में क्या होता है? प्रोडक्शन. सो यू कैन ऑलवेज एस्टिमेट योर प्रोडक्शन बट नॉट द सेल्स. सो वी विल ओनली अप्लाई एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग टू दोज फिक्स्ड ओवरहेड्स व्हिच आर गोइंग टू बी डिपेंडेंट अपॉन प्रोडक्शन. ठीक है, बट इफ आई फॉलो दिस प्रिंसिपल तो जरा सोचो क्या होगा. Absorption costing will apply to factory overheads because factory overheads is always dependent upon what factor? Your production. Yaad rakhna, it will never ever apply to S&D because S&D will be always dependent upon sales. Okay. बीच में अटक जाता है एडमिन, और एडमिन का सॉलिड पंगा है. क्योंकि अगर तुम लोग कॉस्टिंग इन इंडिया के बारे में बात करोगे देन इट विल बी डिपेंडेंट अपॉन प्रोडक्शन. लेकिन अगर कॉस्टिंग आउटसाइड इंडिया के बारे में बात करोगे इट विल गेट डिपेंडेंट अपॉन सेल्स. तो याद रखना, अगर कॉस्टिंग इन इंडिया है, एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग दो चीजों को अप्लाई होता है, फिक्स्ड फैक्ट्री ओवरहेड्स, आगे बोलो, फिक्स्ड एडमिन ओवरहेड्स. लेकिन अगर कॉस्टिंग आउटसाइड इंडिया है तो फिर एक ही चीज को अप्लाई होता है, फिक्स्ड फैक्ट्री ओवरहेड्स, और किस चीज को अप्लाई नहीं होता. ये मैं तुमको क्यों बोला याद रखना, जिसको एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग अप्लाई होता है ना उसी के लिए ऑल दीज थिंग्स आर टू बी डन. ऑल दीज थिंग्स मतलब उसी का पहले एब्जॉर्प्शन रेट आएगा, एब्जॉर्ब्ड अमाउंट आएगा, एक्चुअल अमाउंट आएगा, फिर अंडर या ओवर एब्जॉर्प्शन आएगा, फिर उसका ट्रीटमेंट आएगा. लेकिन अगर किसी चीज को एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग अप्लाई नहीं होता है, एग्जांपल एसएनडी को, तो भाई कभी भी एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग अप्लाई नहीं होगा, तो फिर उसका साल के एंड में डायरेक्टली एक्चुअल अमाउंट ही लिखा जाएगा. डायरेक्ट मटेरियल को एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग अप्लाई नहीं होता, उसका एक्चुअल अमाउंट ही लिखा जाता है. डायरेक्ट लेबर को एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग अप्लाई नहीं होता, उसका एक्चुअल अमाउंट ही लिखा जाता है. एब्जॉर्ब्ड अमाउंट सिर्फ उन्हीं चीजों का लिखा जाएगा जिसको एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग अप्लाई होता है. एंड एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग विल ओनली अप्लाई टू दोज फिक्स्ड ओवरहेड्स, लास्ट टाइम बोलो, विच आर डिपेंडेंट अपॉन प्रोडक्शन. ठीक है, सो देयरफॉर इट विल ऑलवेज अप्लाई टू फैक्ट्री ओवरहेड्स. It will never apply to S&D, might apply to admin if you will talk of costing in India. Varna it will not even apply to that also. ठीक है, textbook we are filling up first 8 questions. Textbook के अंदर लिखना start कीजिए. Right now, what are two branches of costing? लिखो first absorption costing. Second, marginal costing. Second, how does absorption costing work? Likho, it works with the help of absorption rate slash recovery rate slash application rate. Third, how is absorption rate computed? Write down, AR is equal to BOH upon BLA. Question number 4, what are 6 methods of expressing BLA? Likho, first output method, second machine hour method, third labor hour method, fourth
labor cost method. Fifth, material cost method. Sixth, prime cost method. Question number 5. How do you get absorbed amount? To likho zara please. Absorbed amount is equal to screen pe dekho. Yaad rakhna, main absorption rate ko kisse multiply karta hoon? Actual output. That could be actual machine hours if you will follow machine hour method. It could be actual labor hours if you will follow your labor hour method, so on and so forth. So I am giving you one common term. So likho absorbed amount is equal to actual level of activity into absorption rate. Question number 6. How to get under slash over absorption of overhead? So next sentence likho absorbed amount. On right hand side 2 crosses. Next sentence less actual amount. तो जो भी डिफरेंस आएगा या अंडर एब्जॉर्प्शन या ओवर एब्जॉर्प्शन. आगे क्वेश्चन 7. व्हाट आर 3 वेज ऑफ ट्रीटमेंट ऑफ अंडर स्लैश ओवर एब्जॉर्प्शन ऑफ ओवरहेड्स. लिखो फर्स्ट कैरी फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट पीरियड. Second, adjust in cost of sales. Third, follow supplementary method. चलिए सुनिए एक क्वेश्चन वो करेंगे देन वी विल कम बैक टू क्वेश्चन नंबर 9 एज सच. ओके सो आप लोग टेक्स्ट बुक के ना क्वेश्चन नंबर 10 पर आ जाओ. तो लेट्स डू दैट क्वेश्चन फर्स्ट एंड देन वी विल कम बैक टू द डिफरेंसेस. ओके क्वेश्चन नंबर 10 पे आइए पढ़िए. अमेजिंग लिमिटेड मैन्युफैक्चर्स अ सिंगल प्रोडक्ट. द फॉलोइंग फिगर्स आर बजटेड फॉर 1 ईयर पीरियड. Activity level 50%, 100%. Sales and production in units 400, 800. Rupees in lakhs. अभी 400, 800 शायद implied ही है क्योंकि 50% पर अगर 400 यूनिट वो बनते हैं तो 100% पे 800 यूनिट्स ही बनेंगे. आगे सेल्स कैलसी लो तो 400 यूनिट का सेल्स का अमाउंट 8 लाख है. डिवाइड करो 8 लाख अपॉन 400 तो 2000 आ जाएगा. बाजू वाले से भी ऑब्वियसली 2000 ही आना चाहिए. ओके क्योंकि ऑब्वियसली सेल्स तुम्हारा सेलिंग प्राइस तो सेम ही रहेगा. तो एक काम जरा करो जिधर सेल्स का वर्ड है आगे ब्रैकेट में लिख लेना सेलिंग प्राइस 2000. आगे प्रोडक्शन कॉस्ट. प्रोडक्शन कॉस्ट के अंदर वेरिएबल. वेरिएबल जो है 320,000 है. कैलसी लो 320 को 400 से डिवाइड करो. जो भी आएगा बाजू वाले के लिए भी वही आना चाहिए तो मेरे ख्याल से वो 800 आता है. तो वेरिएबल वर्ड के आगे लिख लेना 800 पर यूनिट. अच्छा फिक्स्ड. अभी फिक्स तो यार सेम ही रहना चाहिए तो चाहे 400 यूनिट बनाओ चाहे 800 यूनिट बनाओ वो वाला फिगर तो सेम ही रहेगा. आगे सेलिंग एंड एडमिन कॉस्ट. याद रखना अगर कभी सेलिंग और एडमिन इकट्ठा होता है इट इज कॉस्टिंग आउटसाइड इंडिया. सेलिंग और एडमिन के लेफ्ट हैंड साइड पे लिख सकते हो कॉस्टिंग आउटसाइड इंडिया.
उधर वेरिएबल है उधर फिक्स्ड है. वेरिएबल वाला भी पर यूनिट जरा निकाल के रखो, 1,60,400, तो 400 ही आता है शायद. अच्छा आगे, द नॉर्मल लेवल ऑफ एक्टिविटी फॉर द ईयर इज 800 यूनिट्स. अभी नॉर्मल लेवल ऑफ एक्टिविटी का मतलब क्या होता है जरा ध्यान से सुनना. कुछ ऐसा भी तुम लोग जरा सोचो, बराबर से सोचना एक बार. मेरे को किसी ने बोला एब्जॉर्प्शन रेट निकालो, तो मैंने सोचा एक BOH निकालूंगा, एक BLA निकालूंगा. ओके, आई वांटेड टू फॉलो से आउटपुट मेथड. ठीक है, तो मैंने सोचा इस साल का मेरा फिक्स्ड ओवरहेड्स का खर्चा से 5 लाख रुपए का होगा, तो मेरे को डिनोमिनेटर के अंदर अभी यूनिट्स चाहिए. आप लोग यूनिट्स कहां से फोरकास्ट करोगे? तो फर्स्ट ऑप्शन, कोई बोलता है सर वी शुड राइट डाउन मैक्सिमम नंबर ऑफ यूनिट्स दैट वी कैन एवर प्रोड्यूस. I thought let me compute that. So I thought 365 days will be there in a year. Every day factory will open say for 8 hours. And my workers if they work properly no, वो लोग हर hour के अंदर 100 units बना सकता है. अगर आप answer ऐसे निकालोगे this will be called as max capacity. ठीक है, max also called as installed capacity. आप लोग इतने units बना सकते हो अगर ये सब कुछ होगा तो. बट देन वी समटाइम्स ट्राई टू थिंक यार ये तो फेंकने वाली बात होगी. ओके, नो कंपनी विल बी वर्किंग फॉर 365 डेज, 8 आवर्स एट अ स्ट्रेच यू ऑल विल नॉट बी वर्किंग. तो वो वाला बात कर जो कर सकते हो. ओके, सो देयरफॉर इन दिस पर्टिकुलर केस यहाँ पे वी थॉट लेट्स ट्राई टू हैव प्रैक्टिकल कैपेसिटी. अभी प्रैक्टिकल का मतलब बी प्रैक्टिकल, वो फेंकने का नहीं, जो पॉसिबल है तो वो बोल बस. ओके, तो 365 डेज, 52 तो संडेज विल गो. ओके, अपार्ट फ्रॉम दैट इन दिस पर्टिकुलर केस इंडिया इज नोन फॉर पब्लिक हॉलीडेज. ओके, से दैट देयर विल बी 50 मोर से वो पब्लिक हॉलीडेज. आउट ऑफ 8 आवर्स वर्कर्स आर गिवन रेस्ट फॉर 2 आवर्स फॉर लंच ब्रेकअप एंड सो ऑन वगैरह, दे विल बी वर्किंग फॉर 6 आवर्स. ओके, My workers are idiot of the highest order. 100 units वो बोलने के लिए था, वो लोग 80 units से ज़्यादा उनकी वो capacity नहीं है. ठीक है, अगर ये करोगे this is practical capacity. ठीक है, I have not computed these amounts. Suppose ये वाला amount 1 lakh आता है, वो कुछ भी number I am writing. Suppose ये 50,000 आता है. ठीक है, Now then what is normal capacity? Okay, normal capacity. पहले मेरे को एक line जरा complete करके दो. If I want in 1 year I can make dash units. Tell me dash बोले तो would you say 1 lakh? Would you say 50? If I want in 1 year I can make dash units. What will you say dash का value? It should be 1 lakh के 50,000 बोलना पड़ेगा. 50,000. 1 lakh तो फेंकने वाली बात थी. ठीक है, तो if I want I can make 50,000 units in 1 year. उतना अपना capacity है. But I wanted to make only 25,000 units. क्यों बोलते सर क्यों आपको कम क्यों बनाने का है? डिमांड ही नहीं है, बनाकर फिर करूं क्या? ओके, दिस इज नॉर्मल कैपेसिटी. नॉर्मल कैपेसिटी इज दैट पार्ट ऑफ प्रैक्टिकल कैपेसिटी दैट यू विश टू यूज. प्रैक्टिकल कैपेसिटी इज अ कैपेसिटी यू कैन यूज, नॉर्मल कैपेसिटी इज अ कैपेसिटी यू विश टू यूज. ठीक है, अब तुमको मेरे को 3 में से एक नंबर बोलना है जो तुमको डिनोमिनेटर के अंदर लिखने का मन करेगा. मेरे को एब्जॉर्प्शन रेट निकालने का था फर्स्ट डे. सोचो ओवरहेड्स का खर्चा कितना होगा. सर वो सोच लिया 5 लाख. सर इस साल के अंदर कितना यूनिट्स बनाऊंगा? मेरे को बोलो इस साल के अंदर कितना यूनिट्स बनाओगे? 1 lakh लिखो, 50,000 लिखो कि 25,000 लिखो? तो याद रखना एब्जॉर्प्शन रेट्स आर ऑलवेज बेस्ड अपॉन विच कैपेसिटी यार, नॉर्मल कैपेसिटी. ओके, तो इसके लिए इस क्वेश्चन के अंदर लिख के रखा हुआ है द नॉर्मल लेवल ऑफ एक्टिविटीज कितना? 800 यूनिट्स. अगर ये 800 नहीं दिया रहता यू कुड हैव ऑब्वियसली अज्यूम्ड, मेरी तरफ देखो, दैट सर प्रैक्टिकल एंड नॉर्मल विल बी सेम ओनली. इस क्वेश्चन के अंदर अगर आप लोग 100% के ऊपर काम करते आई गेस 100% शुड रिप्रेजेंट प्रैक्टिकल कैपेसिटी ओनली. तो अगर इस क्वेश्चन के अंदर मेरे को नॉर्मल कैपेसिटी अलग से नहीं दिया रहता आई वुड हैव अज्यूम दैट माय कैपेसिटी टू प्रोड्यूस वुड हैव बीन इक्वल टू माय प्रैक्टिकल कैपेसिटी ओनली. ठीक है, बट इफ प्रैक्टिकल एंड नॉर्मल आर टू डिफरेंट थिंग दे विल गिव यू, यू ऑलवेज टेक विच पर्टिकुलर कैपेसिटी? नॉर्मल कैपेसिटी. ठीक है, एक छोटा सा जरा काम करना, तुम्हारा जहां पर नेक्स्ट चैप्टर खत्म होता है मैंने वहां पे पॉइंट्स टू रिमेंबर करके वो लिखा है ताकि ऑन द लास्ट डे यू ऑल कैन ट्राई टू रिवाइज फ्यू थिंग्स. पेज नंबर 2.22 होगा. पॉइंट नंबर 6, 7, 8, 9 उसको बस टिक वो कर लेना. मैक्सिमम और इंस्टॉल्ड कैपेसिटी इज द लेवल ऑफ एक्टिविटी. पेज नंबर 2.22 मैक्सिमम और इंस्टॉल्ड कैपेसिटी इज द लेवल ऑफ एक्टिविटी विदाउट कंसिडरिंग हॉलीडेज एंड लॉस ऑफ टाइम.
7th, practical capacity is a level of activity after considering holidays and loss of time. 8, although practical capacity is the capacity a company can use, normal capacity is the capacity a company wishes to use. Absorption rates are usually calculated in reference to, underline kar sakte ho, normal capacity. अच्छा बस एक एग्जांपल दे रहा हूं ताकि कुछ भूले ना. बस सपोज अगर मेरे को तुम्हारा क्रैश कोर्स खत्म करने का है अराउंड 75 आवर्स का, आई ट्राई टू थिंक, 3 दिन लगातार लेक्चर लेगा 24 आवर्स अ डे, खत्म कर डालेगा तुम्हारा क्रैश कोर्स, दैट इज माय मैक्स कैपेसिटी. उसके बाद तुम्हारे साथ क्या होएगा मेरे को नहीं मालूम, मैं तो ऊपर जाऊंगा पक्का बात है. ओके तो दैट इज मैक्स कैपेसिटी. ओके वो फेंकने वाली बात है, वो नहीं होएगा. ओके प्रैक्टिकल, बी प्रैक्टिकल. इफ आई वॉन्ट, ऐसा अगर लास्ट डे तक तुम्हारा पोर्शन वो कंप्लीट नहीं हुआ, उतना मेरे अंदर हिम्मत है टू स्टैंड बिकॉज आई डोंट सिट इन माई लेक्चर्स, सो आई कैन स्टैंड फॉर 14 आवर्स एंड टेक योर लेक्चर्स, उतना मेरे अंदर तो सॉलिड वो कैपेसिटी है. बट आई ट्राई टू थिंक नहीं, आई वॉन्ट टू टेक योर लेक्चर्स ओनली फॉर 10 आवर्स अ डे. ओके सो दिस इज नॉर्मल, दिस इज समथिंग दैट आई कैन डू, दिस इज समथिंग दैट आई विश टू डू, ये तो बस बोलने वाली बात है, दोज थिंग्स आर नॉट पॉसिबल. ओके तो इस क्वेश्चन के अंदर तुम्हारा जो नॉर्मल कैपेसिटी है बॉस वो कितने है? यूनिट्स का है 800. आगे एक्चुअल फिक्स्ड कॉस्ट, वेरिएबल कॉस्ट एंड सेलिंग प्राइसेस आर 25%, 5% एंड 10% मोर देन बजटेड. मेरी तरफ देखो, व्हेनेवर दे विल से फिक्स्ड कॉस्ट विल राइज, याद रखना फिक्स्ड कॉस्ट इन टोटलिटी राइजेस, व्हेनेवर दे से वेरिएबल कॉस्ट विल राइज, तो वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट विल राइज बिकॉज दैट इज द नेचर ऑफ द कॉस्ट. ओके आगे, देयर वर 20 यूनिट्स ऑफ द प्रोडक्ट एट द बिगनिंग ऑफ द ईयर. इन द फर्स्ट क्वार्टर, क्वार्टर वर्ड को ऑनलाइन करो, ऊपर वाला बजटेड डेटा था एक साल का, लेकिन सच्ची के अंदर एक क्वार्टर ही अभी तक बीता है. इन द फर्स्ट क्वार्टर 220 यूनिट्स वर प्रोड्यूस्ड एंड 160 वर सोल्ड. ठीक है, रिक्वायर्ड व्हाट विल बी द प्रॉफिट यूजिंग एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग. ऑब्वियसली दे कैन ओनली आस्क यू द प्रॉफिट फॉर द पीरियड दैट इज ओवर. तो ऊपर वाला डेटा एक साल का होगा लेकिन क्वेश्चन कहना एक क्वार्टर ही बीता है, सो यू हैव टू फाइंड आउट प्रॉफिट फॉर वन क्वार्टर. व्हाट विल बी द प्रॉफिट यूजिंग मार्जिनल कॉस्टिंग, ऑब्वियसली फॉर अ क्वार्टर. व्हाई देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन द आंसर्स टू ए एंड बी. ओके तो आई गेस वी ऑल कैन स्टार्ट, तुमको एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग तो आ चुका है, सो लेट्स स्टार्ट ऑफ द थिंग्स विद एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग ओनली. ओके लिखिए जरा प्लीज. Cost sheet for the quarter ended अपने पास dates नहीं है तो वो जाने दो, that's fine. तो quantity produced of finished goods, quantity sold of finished goods, तो टेक्स्ट बुक के अंदर जरा चेक करो इस क्वार्टर के अंदर कितना यूनिट्स प्रोड्यूस हुआ है 220, कितना यूनिट्स बिक गया है 160. अच्छा देखो तुमको एक चीज खुद ब खुद समझ में आता है, दैट देयर विल बी क्लोजिंग स्टॉक ऑफ 80 यूनिट्स ऑफ फिनिश गुड्स. देखो 80 यूनिट्स पता चल गया, आपके पास ओपनिंग स्टॉक कितने यूनिट्स का था 20. Obviously, opening stock of the year is also opening stock of the first quarter. Okay. तो 20 units का opening stock था, question के ने दिया हुआ है. और कितना units produce किया? 220. कितना units बेच दिया? 160. तो आपका closing stock कितने units का हो जाएगा? 80. वो मेरे को cost sheet के वक्त काम में आएगा. ठीक है? So let's start. आप लोग यहाँ पे लिखिए एक total, यहाँ पे लिखिए per unit. सुनो इस क्वेश्चन के अंदर अगर ध्यान से सर्च करोगे, शायद आपके पास डीएम नहीं है, डीएल नहीं है, डीई नहीं है, फैक्ट्री ओवरहेड्स का वेरिएबल वाला पार्ट भी नहीं है, लेकिन उन सब के बदले में एक टर्म है प्रोडक्शन कॉस्ट विच आर वेरिएबल.
I guess production costs which are variable should include these four costs. Any cost which is variable and which is dependent upon production. Maximum aisa char cost hi ho sakta hai. DM, aage bolo. DL, uske baad DE aur variable factory overheads. Okay. Taki tumhare dimag mein rahe, aap log aise hi likho. DM, DL, DE. और वेरिएबल फैक्ट्री ओवरहेड्स मेरे पास ये ब्रेकअप तो नहीं आएगा लेकिन इनका टोटल मेरे पास आ जाएगा इन सब का टोटल विल बी कॉल्ड एज वेरिएबल प्रोडक्शन कॉस्ट अमाउंट थोड़ी देर में वी विल स्टार्ट टू राइट डाउन उसके बाद लिखो एड फिक्स्ड फैक्ट्री ओवरहेड्स उस वन लाइन करो याद रखना अगर आप लोग एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग फॉलो कर रहे हो फर्स्ट अमाउंट दैट ऑलवेज अपीयर्स इन योर बुक्स ऑफ अकाउंट्स will always be absorbed amount. यहाँ पे लिख के रखो absorbed amount. एक लाइन छोड़ देना यहाँ पे WIP stock नहीं है so this can also be called as factory cost. Obviously, factory cost will show the cost of those goods which are produced, that is 220 units. So, yahan pe aap log likh sakte ho 220 units. Acha, uske baad tumhara koshi kaise kaam karta hai? Sir, add opening stock of finished goods. Mereko bolo, admin idhar nahi aayega. Mereko bolo, kyun? Costing outside India, to woh S&D ke saath chala jayega. Less. Closing stock of finished goods. So this will give you COGS. Acha, COGS is cost of goods sold. So how many units are sold, boss? 160. अच्छा ओपनिंग स्टॉक ऑफ फिनिश गुड्स कितने यूनिट्स का था 20 तो क्लोजिंग स्टॉक ऑफ फिनिश गुड्स कितने यूनिट्स का हो जाता है 80 उसके बाद एड एडमिन स्लैश एसएनडी उसका इस सम के अंदर बेटा दो पार्ट आ जाएगा एक वेरिएबल और एक फिक्स्ड दिस विल गिव यू कॉस्ट ऑफ सेल्स एक काम जरा करो सुनो कॉस्ट ऑफ सेल्स से पहले यू ऑल कैन लीव वन लाइन बिकॉज आई हैव टू आस्क सम सजेशन फ्रॉम यू तो एक लाइन छोड़ देना उसके बाद लिख सकते हो कॉस्ट ऑफ सेल्स And profit get sales. Yad rakhna, out of all these things that we have written, boss absorption costing only applies to this. So, sirf isi ka absorbed amount aata hai. और फिर आप सोच लेना आपको अंडर या ओवर एब्जॉर्प्शन के लिए क्या करना है बाकी सबको तो एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग अप्लाई नहीं होता है तो उसका तो डायरेक्टली एक्चुअल अमाउंट ही लिखा जाएगा ओके अभी एक्चुअल अमाउंट्स के लिए मेरे को सोचना पड़ेगा क्योंकि फर्स्ट टेबल के ना जो फिगर्स हैं दोज आर बजटेड फिगर्स और सम के ना चेंजेस वो दिया हुआ है वी विल डू दोज चेंजेस ओके तो इसके बाद यू ऑल राइट डाउन वर्किंग नोट वन calculation of
एक्चुअल सेलिंग प्राइस. कॉमा वीसी पर यूनिट एंड फिक्स्ड कॉस्ट. Particulars in three columns like this, please. Budgeted change actual. तो सबसे पहले selling price आप लोगों ने लिखा हुआ था 2000. उसके बाद प्रोडक्शन कॉस्ट वेरिएबल एंड फिक्स्ड. आप लोगों ने 800 पर यूनिट लिखा था. अच्छा सुनो, याद रखना आप लोग बुक्स ऑफ अकाउंट्स एक क्वार्टर का बना रहे हो तो 1,60,000 टेक्स्ट बुक इन्हें देखना, उतना खर्चा होने वाला था पूरे साल के लिए. मैं एक क्वार्टर का बात कर रहा हूं तो नीचे किधर ना किधर एक लाइन होगा, दैट विल मैटर टू मी. यू रीड मी दैट लाइन. फिक्स्ड कॉस्ट आर इनकर्ड इवनली थ्रू आउट द ईयर. तो पूरे साल का खर्चा 1,60,000, तो एक क्वार्टर का खर्चा कितना बजट किया रहेगा 40,000. फिर एस एन डी का वेरिएबल भी आप लोग लिख चुके हो 400. और उसका जो फिक्स्ड वाला पार्ट है 2,40,000/4 तो कितना आ जाएगा 60,000. साम के ना जरा देखो चेंजेस क्या क्या हो गए बॉस. एक्चुअल फिक्स्ड कॉस्ट वेरिएबल कॉस्ट एंड सेलिंग प्राइस वर 25%, 5%, 10% मोर देन बजट. तो फिक्स कॉस्ट 25% से बढ़ गए तो यहां पे दो जगह पे 25% का इंक्रीज लिख सकते हो. वेरिएबल कॉस्ट 5% से बढ़ गया वो लिख सकते हो. सेलिंग प्राइस 10% से बढ़ गया वो लिख सकते हो. यहां वाला फिगर्स निकालो. चलो अभी तुम्हारी कॉस्ट शीट पर आ जाना. लेट्स स्टार्ट टू फाइनलाइज आवर कॉस्ट शीट्स. कई चीजें अपनी रेफरेंस के लिख के वो रख लेना, एग्जाम से मत लिखना. इसको एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग डज नॉट अप्लाई तो इसके आगे लिख लेना एक्चुअल अमाउंट ही आएगा. ऑब्वियसली फिक्स्ड फैक्ट्री ओवरहेड्स के लिए तो एब्जॉर्ब्ड अमाउंट ही आएगा, वो तो हम लोग लिख ही चुके हैं पहले. एडमिन और एसएनडी को तो एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग वही से भी अप्लाई नहीं होता बिकॉज इट इज डिपेंडेंट अपॉन सेल्स, तो यहां पर भी एक्चुअल अमाउंट ही आएगा. एंड ऑब्वियसली सेल्स इज नॉट एन एक्सपेंस ओनली यार, तो उसका तो एक्चुअल अमाउंट ही आएगा. ठीक है तो सुनो, लेट्स स्टार्ट. वेरिएबल फैक्ट्री ओवरहेड्स अभी अभी तुम लोगों ने लिखा, उसका पर यूनिट खर्चा कितने रुपीज का हुआ 840, तो यहां पे लिखिए 840. ऑब्वियसली इनटू 840 इनटू बॉस विच क्वांटिटी, क्वांटिटी प्रोड्यूस, सो इनटू 220, दिस इज 184,800. अच्छा सुनो,
अभी एब्जॉर्ब्ड अमाउंट के लिए आपको एब्जॉर्प्शन रेट चाहिए पहले. एब्जॉर्प्शन रेट के लिए आपको दो चीजें चाहिए, बीओएच अपॉन बीएलए. बीएलए के लिए सिक्स मेथड्स होते हैं, आपको उनमें से एक मेथड भी सिलेक्ट करना है. पहले मेरे को बोलो आउट ऑफ सिक्स मेथड्स विच मेथड विल यू सिलेक्ट. इफ यू कैन टेल मी व्हाई वी मैन्युफैक्चर वन सिंगल प्रोडक्ट. ऐसे भी सोचोगे तो मशीन आर, लेबर आर, मटीरियल कॉस्ट, लेबर कॉस्ट, प्राइम कॉस्ट का तो डेटा भी नहीं है. तो इन एनी केस यू विल बी फोर्स्ड ओनली टू डू योर आउटपुट मेथड. ओके, तो आप लोग लिखो वर्किंग नोट टू एब्जॉर्प्शन रेट. Is equal to BOH divided by BLA is equal to मेरे को बोलो fixed factory overheads का एक साल का खर्चा कितने रुपीस का सोचा था. 1,60,000 न्यूमरेटर लिखो. दूसरा क्या सोचा था इस साल कितने यूनिट्स बनाएंगे. 800 दैट इज नॉर्मल लेवल ऑफ एक्टिविटी ऑब्वियसली इज इक्वल टू रुपीस 200 पर यूनिट. तो वापस आ जाओ. अभी एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग कैसे काम करता है. जब भी एक यूनिट बनाएगा इधर 200 रुपया लिख, तो लिख फिर इधर 200 रुपया. मेरे को बोलो इस क्वार्टर का अभी बात करना स्टार्ट करते हैं. इस क्वार्टर के अंदर कितना यूनिट्स बनाया. 220 कैलसी लो. 220 इंटू 200 44,000. अच्छा सुनो, क्वार्टर खत्म हो गया, एब्जॉर्ब्ड अमाउंट मिल गया, क्वार्टर खत्म हो गया, एक और नंबर मिल जाएगा. बोलो कौन सा नंबर. एक्चुअल अमाउंट. तो आपके पास एक्चुअल फिक्स्ड फैक्ट्री ओवरहेड्स तो वर्किंग नोट वन के अंदर पड़ा हुआ है. मेरे को बोलो एक्चुअल फिक्स्ड फैक्ट्री ओवरहेड्स का खर्चा कितने रुपीस का हो गया. 50,000. तो अपने को अंडर या ओवर एब्जॉर्प्शन भी मिल जाएगा. वर्किंग नोट थ्री लिखो. राइट, अंडर स्लैश ओवर एब्जॉर्प्शन. नेक्स्ट साइन लिखो एब्जॉर्ब्ड अमाउंट. ऑन राइट हैंड साइड 44,000. नेक्स्ट साइन पे लेस एक्चुअल अमाउंट. राइट हैंड साइड 50,000. सब्ट्रैक्ट करो 6,000. अच्छा, अगर एब्जॉर्ब्ड अमाउंट कम होगा हम लोग उसको अंडर एब्जॉर्प्शन वो बोलेंगे. ओके, तो 6,000 के सामने लिख देना अंडर एब्जॉर्प्शन. अभी वर्किंग नोट थ्री में ही रहो. सुनो मेरी बात. वन थिंग यू विल हैव टू टेक अ कॉल एट दिस स्टेज एंड एनीथिंग दैट यू से इज एक्सेप्टेबल फॉर मी. फर्स्ट, हाउ टू ट्रीट अंडर या ओवर एब्जॉर्प्शन. सर तीन ऑप्शन अपने पास होंगे. फर्स्ट, 6,000 को कैरी फॉरवर्ड कर लो. अगर कैरी फॉरवर्ड कर लोगे तो मतलब इधर और कुछ आएगा ही नहीं क्योंकि 6,000 कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा. तो उसको हम लोग नेक्स्ट पीरियड के ना ट्रीट करेंगे. नेक्स्ट पीरियड आएगा तब देख लेंगे. फर्स्ट ऑप्शन. सेकंड, वो तो नहीं सर, कॉस्ट ऑफ सेल्स के अंदर ट्रीट करेंगे. ठीक है, अगर आपको वैसे करने का मन है तो मैं यहां पे लिख दूंगा एड अंडर एब्जॉर्प्शन ऑफ फिक्स्ड फैक्ट्री ओवरहेड्स. कितने रुपीज का बॉस. 6,000. ठीक है, ये आपका सेकेंड ऑप्शन है. ओके, लास्ट ऑप्शन मैंने तुमको जो लिखवाया था, फॉलो सप्लीमेंट्री मेथड. अगर सप्लीमेंट्री मेथड फॉलो करने का मन है तो सप्लीमेंट्री मेथड क्या बोलता है कि जिधर जिधर तुम्हारा एब्जॉर्ब्ड अमाउंट जाता है एग्जैक्टली उधर ही अपना अंडर एब्जॉर्प्शन भी ले जाना. तो एब्जॉर्ब्ड अमाउंट इधर आ गया तो अंडर एब्जॉर्प्शन इसी के नीचे आ जाएगा. याद रखना ऑल द थ्री मेथड्स इन एंड विल बी गिविंग यू डिफरेंट प्रॉफिट फिगर्स बिकॉज दीज आर डिफरेंट वेज हाउ टू ट्रीट इट. अगर आप 6,000 इधर लिखते हो तो आपका स्टॉक का वैल्यूज बदलेगा. अगर आप 6,000 इधर लिखोगे तो आपका स्टॉक का वैल्यूज नहीं बदलेगा.
अगर आप कैरी फॉरवर्ड मेथड तो वो फॉलो करोगे तो 6000 इस साल आएगा ही नहीं, वो कभी आएगा? नेक्स्ट ईयर. सो यू हैव टू बी डिसाइडिंग आउट ऑफ द थ्री विच वन यू वॉन्ट टू बी फॉलोइंग. इफ सम से समथिंग यू कैन डू दैट वन, आई पर्सनली ट्राई टू अडॉप्ट एनी मेथड एक्सेप्ट कैरी फॉरवर्ड मेथड बिकॉज दैट इज स्लाइटली इन्फीरियर मेथड, क्योंकि एक्सपेंसिज ऑफ दिस पीरियड गेट अल्टीमेटली चार्ज टू द नेक्स्ट पीरियड, सो माइट नॉट बी अ फुल्ली करेक्ट मेथड. ओके, बट आउट ऑफ द टू वट एवर यू विल से आई विल फॉलो दैट. तो वट यू ऑल वॉन्ट टू फॉलो, कॉस्ट ऑफ सेल्स की सप्लीमेंट्री, दोनों चीजों के लिए सेम टाइम ही तो वो जाने वाले, तो कुछ फर्क नहीं पड़ता. बोलो तुमको क्या फॉलो करना है? सप्लीमेंट्री, ठीक है. तो वर्किंग नोट थ्री अपना तो वो कंटिन्यू करो. लिखो, इन एब्सेंस ऑफ इंफॉर्मेशन वी फॉलो सप्लीमेंट्री मेथड. अच्छा, तो फिक्स फैक्ट्री ओवरहेड्स में आओ, कॉस्ट शीट के अंदर आओ, वहां पे लिखो एड अंडर एब्जॉर्प्शन. आप लोग के पास वन लाइन उधर ब्लैंक था. सिक्स थाउजेंड को बेटा क्वांटिटी प्रोड्यूस से डिवाइड कर लो. चलो फैक्ट्री कॉस्ट अपना कंप्लीट कर लेंगे 234,800 डिवाइड बाय क्वांटिटी प्रोड्यूस प्लीज. जॉब डन. आगे फैक्ट्री कॉस्ट हो गया अपना, उसके बाद एड ओपनिंग स्टॉक ऑफ फिनिश गुड्स, आई विल वेट फॉर दैट, लेस क्लोजिंग स्टॉक ऑफ फिनिश गुड्स. बाय डिफॉल्ट आई फॉलो फीफो मेथड, तो अपना ओपनिंग स्टॉक बिग गया, सो क्लोजिंग स्टॉक विल बी आउट ऑफ करंट पीरियड का प्रोडक्शन, देयर फोर विल गेट वैल्यूड एट करंट पीरियड का कॉस्ट. तो यहां पर लिख लेना 1067.27. तो 1067.27 कितने यूनिट्स का क्लोजिंग स्टॉक था बॉस? 80. राउंड ऑफ कर देते हैं बेटर फॉर अस, 85382. अच्छा सुन, सम को अपने को क्या देना चाहिए था कि ओपनिंग स्टॉक का वैल्यूएशन कैसे करें? ऑब्वियसली क्योंकि जस्ट एज करंट ईयर्स क्लोजिंग स्टॉक इज वैल्यूड एट करंट ईयर्स फैक्ट्री कॉस्ट, लास्ट ईयर्स क्लोजिंग स्टॉक दिस फिगर विल गेट वैल्यूड एट लास्ट ईयर का फैक्ट्री कॉस्ट, विच ऑफ कोर्स आई डू नॉट हैव. बट इफ करंट ईयर का फैक्ट्री कॉस्ट कंसिस्टेड ऑफ थ्री फिगर्स, वेरिएबल प्रोडक्शन कॉस्ट, एब्जॉर्प्शन रेट एंड अंडर या ओवर एब्जॉर्प्शन का रेट, सिमिलरली लास्ट ईयर का फैक्ट्री कॉस्ट जो यहां पर आएगा विल कंसिस्ट ऑफ दीज थ्री फिगर्स, बट ऑब्वियसली फिगर्स ऑफ लास्ट ईयर विच ऑफ कोर्स विच आई डू नॉट हैव इन दिस क्वेश्चन, सो अज्यूम एनीथिंग. सो आई एम अज्यूमिंग दिस, एनी ऑल्टरनेट अजम्पशन इज ऑल ओके फ्रॉम माई साइड. फर्स्ट आई अज्यूम दैट वेरिएबल प्रोडक्शन कॉस्ट ऑफ लास्ट ईयर वॉज 800 पर यूनिट, इस साल भी 800 होना चाहिए था, वो तो बढ़ गया था बाई 5%. ओके, आई अज्यूम लास्ट ईयर 800 ही था. ठीक, आई अज्यूम लास्ट ईयर का एब्जॉर्प्शन 200 ही था, अभी और क्या अज्यूम करूं यार. ओके, एंड आई सिंपली से लास्ट ईयर का आई अज्यूम अंडर या ओवर एब्जॉर्प्शन वॉज 0. ओके, तो अगर मैंने लास्ट ईयर का कॉस्ट शीट बनाया रहेगा तो मेरा फैक्ट्री कॉस्ट कितना आया रहेगा? 1000. ओके, ऑल्दो अजम्पशन बेस्ड आंसर है. ओके, सो देयरफॉर लास्ट ईयर का फैक्ट्री कॉस्ट, लास्ट ईयर का क्लोजिंग स्टॉक इस फिगर के ऊपर वैल्यू हुआ रहेगा, जो इस साल का क्या बन जाएगा? ओपनिंग स्टॉक. तो यहां पर लिख लेना 1000, बट विल बी राइटिंग अ नोट फॉर इट. पहले 1000 इंटू 20 कर लो, सो 20,000.
बाकी नोट फोर जरा लिखना प्लीज. वैल्यूएशन ऑफ ओपनिंग स्टॉक. नेक्स्ट एंड लिखो, वी अज्यूम द फॉलोइंग अबाउट द लास्ट ईयर. वी अज्यूम द फॉलोइंग अबाउट द लास्ट ईयर. नेक्स्ट एंड लिखो, फर्स्ट वेरिएबल प्रोडक्शन कॉस्ट was 800 per unit. Second, absorption rate was rupees 200. Third, there was no under or over absorption. चलिए जॉब डन. COGS पे आइए, COGS कंप्यूट कर लो. अगर अभी पर यूनिट तुम्हारा निकालने का मन है तो प्लीज डिवाइड बाय क्वांटिटी सोल्ड. ऑल तो अगर पर यूनिट नहीं भी वो निकालोगे तो भी वो चल जाएगा. अभी तक निकाल रहे थे क्योंकि दैट फिगर इज सपोज टू बी यूज्ड फॉर वैल्यूएशन ऑफ क्लोजिंग स्टॉक. अब से अगर नहीं भी निकालोगे आई एम ऑल ओके फॉर दैट, या फिर अगर निकालने का भी है प्लीज डिवाइड बाय क्वांटिटी सोल्ड. तुम्हारी मर्जी, आपको जो भी करना है. मैं अब से पर यूनिट नहीं निकाल रहा हूं. आगे वेरिएबल एडमिन एंड एसएनडी पर यूनिट, देखो आप लोगों ने 420 लिखा था और फिक्स्ड एडमिन एंड एसएनडी आप लोगों ने 75,000 लिखा था. तो 420 ऑब्वियसली इनटू विच क्वांटिटी बॉस? क्वांटिटी सोल्ड 67,200. अभी ये एक लाइन तुम्हारा वेस्ट जाएगा क्योंकि यू कुड हैव टोल्ड मी कॉस्ट ऑफ सेल्स मेथड आल्सो, दैट टाइम आई वुड हैव रिकॉर्डेड अंडर एब्जॉर्प्शन ओवर हियर. अभी वो तुमको लाइन कुछ काम में नहीं आने वाला. तो 311,618 आपका सेलिंग प्राइस 2,200 है. कितना यूनिट्स बिका है? 160. 3,52,000 माइनस 311,618 चलो सुन, जॉब डन. अभी तुम लोग टेक्स्ट बुक में क्वेश्चन नंबर 9 पर आओ. सुनो, फर्स्ट फिक्स्ड ओवरहेड्स ट्रीटेड एज, सुनो, तुम्हारा फिक्स्ड ओवरहेड्स ओरिजिनली was supposed to be say 40,000 per quarter, but you converted it into 200 per unit. So textbook ke na first point likh ke rakho, fixed overhead treated as absorption costing ke na likho product cost. To wo per unit ban jata hai because of absorption cost.
सेकेंड, अभी तुम्हारा अकाउंट्स थोड़ा बहुत ठीक है तो समझ जाना जो मैं तुमको बोल रहा हूँ। तुम लोगों ने क्या किया, ध्यान से देखना। सर हम लोगों ने 50,000 इधर लिखा, कैलसी लो जरा 50,000 गॉट एब्जॉर्ब्ड ओवर कितना यूनिट्स, 220। सो 50,000 अपॉन 220 मारो, ऑब्वियसली 227.27 आएगा, दैट विल बी द टोटल ऑफ दिस एंड दिस। तो कैन वी से इस फिगर के अंदर 227.27 तो इंक्लूडेड है, ठीक है, वही वाला फिगर इधर आया, फिर आपने उसको कितने से मल्टीप्लाई कर दिया, 80। तो 227.27 को 80 से मल्टीप्लाई करो। ये जो फिगर आया, जरा सोचो ये वाला फिगर कौन सा फिगर है। सर इट इज दैट पार्ट ऑफ 50,000 रुपीज विच अल्टीमेटली विल गो इनसाइड स्टॉक। तुमको समझा जो मैं बोला? और अगर वो स्टॉक के अंदर जाएगा तो वो राइट ऑफ नहीं होएगा। अगर वो इस साल राइट ऑफ नहीं होगा क्योंकि वो इस साल क्लोजिंग स्टॉक के अंदर चला गया, तो आगे बोलो नेक्स्ट ईयर राइट ऑफ होगा। मतलब अल्टीमेटली फिक्स्ड ओवरहेड्स जो इस साल का खर्चा होता है, जरा सोचो ये 50,000 के अंदर से मेरा रेंट इंक्लूडेड होगा। ओके, अभी रेंट तो भाई इस साल का था, दिस ईयर इज ओवर, इफ दिस ईयर इज ओवर रेंट शुड बी रिटर्न ऑफ नो, लेकिन तुम लोग उसको राइट ऑफ नहीं करते। क्यों? क्योंकि पार्ट ऑफ दैट गोज इन साइड स्टॉक। अगर वो स्टॉक के अंदर चला जाएगा तो मतलब राइट ऑफ नहीं होगा। ओके, तो अपना सेकेंड पॉइंट लिख के रखो, फिक्स्ड ओवरहेड्स आर नॉट रिटर्न ऑफ। तो अगर सोचोगे तो इसी डिसएडवांटेज की वजह से अभी और डिसएडवांटेजेस तुम्हारे आते जाएंगे। अगर तुम्हारा 50,000 के अंदर से एक खर्चा राइट ऑफ ही नहीं हुआ, मतलब तुम्हारा ये वाला जो प्रॉफिट है ये गलत ही हुआ यार, क्योंकि ऑल योर एक्सपेंसेस आर नॉट रिटर्न ऑफ। थर्ड लिख के रखो, प्रॉफिट्स एंड डिविडेंड्स आर इनकरेक्ट। प्रॉफिट्स गलत है तो डिविडेंड्स भी तुम्हारा गलत ही होगा। सुनो अभी नेक्स्ट चीज ना, आप लोग इमेजिन करो तो अच्छा है, आई कैन गिव यू प्रूफ ऑल्सो बट दैट माइट नॉट बी वो रिक्वायर्ड एट योर लेवल। देखो इस क्वेश्चन के अंदर ध्यान से भी जरा सोचना, तुम्हारा प्रॉफिट इतना आया, ओके 40,382, ठीक है, तुम लोगों ने इस क्वार्टर के अंदर कितने यूनिट्स प्रोड्यूस किए, 220। अगर तुम लोग सपोज यहां पे तुम्हारा क्वांटिटी प्रोड्यूस, अगर मैं 220 को काट के सपोज 300 कर दूं, ठीक है, अगर मैं 300 कर दूं तो तुमको समझ में आएगा फिर उसका इंपैक्ट इतना ही होगा कि तुम्हारा प्रॉफिट बढ़ जाएगा। प्रॉफिट क्यों बढ़ेगा? क्योंकि कॉमन सेंस है, बराबर से वो सोचना। अगर मैंने क्वांटिटी प्रोड्यूस यहां पे 300 कर दिया, मैं क्वांटिटी सोल्ड को टच नहीं कर रहा हूं, ठीक है, तो 20 शुरू में था, 300 और बनाया तो कितना हो गया, 320। कितना बिका है, 160। तो कहने से तभी तुम्हारा क्लोजिंग स्टॉक भी यहां पर कितना आ जाता, 160। अभी वही वाला कैलकुलेशन फिर से करते हैं। ओके कैलसी लो, तभी क्या हो जाता, सोचो जरा। सर फिक्स्ड ओवरहेड तो फिर भी 50,000 ही रहेगा, कैलसी लो 50,000 डिवाइडेड बाय 300 यूनिट्स करो तो तुम्हारा फिक्स्ड ओवरहेड्स पर यूनिट पहले 227.27 था, अभी कम हो गया, कम हो ही जाएगा क्योंकि नंबर ऑफ यूनिट्स हैव इंक्रीज्ड। अभी ये जो फिगर आया, फिर आप अभी इसको क्लोजिंग स्टॉक की क्वांटिटी से मल्टीप्लाई करो, 160 से मल्टीप्लाई करो, तो ये वाला जो फिगर आया, ओके नाउ दिस विल बी दैट पार्ट ऑफ फिक्स्ड ओवरहेड्स जो किसके अंदर चला जाएगा, स्टॉक के अंदर। ओके तुमको समझा जो मैं बोल रहा हूं, जो भी पार्ट स्टॉक के अंदर जाएगा मतलब फिक्स्ड ओवरहेड्स उतना राइट ऑफ नहीं होगा। पहले तुम लोगों ने भी ऐसा वाला फिगर कंप्यूट किया था, वो इससे कम आया रहेगा, अभी ज्यादा आया, मतलब अभी ज्यादा एक्सपेंसेस राइट ऑफ नहीं हुए। अभी ज्यादा एक्सपेंस अगर राइट ऑफ नहीं होंगे तो इस साल का प्रॉफिट उतने से बढ़ जाएगा ना यार। ओके तो एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग के अंदर एक चीज होएगा ही होएगा, इफ यू विल इंक्रीज द प्रोडक्शन योर प्रॉफिट विल ऑल्सो राइज। तो आईसीए का एक फेमस क्वेश्चन है कि एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग गिव्स यू इंसेंटिव्स फॉर ओवर प्रोडक्शन बिकॉज ऑब्वियसली द मोमेंट यू विल बी प्रोड्यूसिंग मोर यू विल बी जनरेटिंग मोर अमाउंट ऑफ प्रॉफिट। और उसका रीजन बहुत सिंपल है, अगर प्रोडक्शन ऊपर जाएगा तुम्हारा फिक्स्ड कॉस्ट पर यूनिट कम हो जाएगा। तुमको समझा जो मैंने बोला, फिक्स्ड कॉस्ट पर यूनिट कम हो जाएगा मतलब प्रॉफिट पर यूनिट तुम्हारा बढ़ जाएगा ना यार। ओके तो ओल्डन डेज के अंदर अगर कंपनीज को सपोज टेम्पररीली एक साल के लिए प्रॉफिट बढ़ाना होता था, वो लोग क्या करता कि दे शेयर प्राइस एंड ऑल कैन राइज वगैरह, ओके ताकि दे ऑल कैन शो मोर प्रॉफिट, तो लोग प्रोडक्शन करते ही रहते थे। ओके प्रोडक्शन करते रहो तो प्रॉफिट बढ़ता ही रहेगा, अंडर विच कॉस्टिंग, एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग, ठीक है। टेक्स्ट बुक फोर्थ पॉइंट, प्रॉफिट इंक्रीजेस व्हेन, लिखो प्रोडक्शन इंक्रीजेस।
5th, स्टॉक्स वैल्यूड एट, स्क्रीन पे देखो, तुम लोगों ने कोई भी स्टॉक वैल्यू किया या ओपनिंग या क्लोजिंग, उसके अंदर तुम्हारा वेरिएबल प्रोडक्शन कॉस्ट भी आया और तुम्हारा फिक्स्ड कॉस्ट भी आया, तो लिख के रखो स्टॉक्स वैल्यूड एट टोटल कॉस्ट, क्योंकि उसके अंदर वेरिएबल भी आ जाता है फिक्स्ड भी आ जाता है। 6th लिख के रखो, अ टेक्निक फॉर बुक कीपिंग, तुमको मैंने मेजरली वही एक्सप्लेन किया हाउ टू प्रिपेयर बुक्स ऑफ अकाउंट्स यूजिंग एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग, ओके, तो मेनली इट इज अ टेक्निक फॉर बुक कीपिंग ओनली, ठीक है। लास्टली 7th, मेरी जरा बात सुनना, अभी ये जो मैंने तुमको सारा का सारा चीज पढ़ाया, ये तुम्हारे किधर ना किधर रिवाइज्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 2 के अंदर भी है ही है, ओके। योर एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग का मोस्ट ऑफ द थियरी कम्स अंडर योर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 2 ऑल्सो, ठीक है। तो एक चीज जरा याद रखना, यू कैन फॉलो एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग वाइल मेकिंग फाइनेंशियल बुक्स ऑल्सो एंड ऑब्वियसली वाइल मेकिंग कॉस्टिंग बुक्स ऑल्सो। मैंने तो मेरे ख्याल से कॉस्टिंग बुक्स ही बनाया है, लेकिन मैं फाइनेंशियल बुक्स भी बना ही सकता था, ओनली थिंग इज इट विल बी इन अ टी फॉर्म, मैन्युफैक्चरिंग ट्रेडिंग एंड पीनल अकाउंट, ओके, क्योंकि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 2 सेज दैट यू हैव टू फॉलो एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग, ओके। तो वहां पे एक लास्ट चीज वो लिख के रखो, कैन बी यूज्ड इन कॉस्ट अकाउंट्स एंड फाइनेंशियल अकाउंट्स। अच्छा, लेकिन अब मेरे को ये 60 डिसएडवांटेजेस बहुत तंग करता है। आई ट्राई टू थिंक, नहीं यार, मेरे को एक भी डिसएडवांटेज नहीं चाहिए, इट शुड बी ऑल परफेक्ट ओनली, ओके। फिक्स्ड ओवरहेड्स प्रोडक्ट कॉस्ट नहीं होता, फिक्स्ड ओवरहेड्स तो पीरियड कॉस्ट होता है, एक पीरियड के लिए लगता है। सर फिक्स्ड ओवरहेड्स इस साल का है ना सर, एग्जाम्पल के तौर पर मैं रेंट इस पीरियड का पे कर रहा हूँ, ठीक है, तुम्हारा बैच कंप्लीट हो या ना हो बाय 31st of March, मेरे को रेंट तो राइट ऑफ करना चाहिए ना, वो तो इस साल का था, ओके। सर प्रॉफिट्स एंड डिविडेंड शुड बी करेक्ट ओनली ना, सर गलत क्यों चाहिए अपने को। 4th, सर प्रॉफिट शुड ओनली राइज व्हेन सेल्स राइजेस, सर हाउ कैन प्रॉफिट राइज व्हेनेवर द प्रोडक्शन राइजेस। तो अगर आपको ये सब चीजें ठीक करना है, आप मार्जिनल कॉस्टिंग फॉलो करो। गुड थिंग अबाउट मार्जिनल कॉस्टिंग, ये चारों पॉइंट्स जो हम लोगों ने फर्स्ट 4 पॉइंट्स लिखे, इनमें से आप कोई भी एक पॉइंट सोच लो और सोच लो उसको ठीक करने का है। एग्जाम्पल 1, 2, 3, 4, सपोज माई लक्की नंबर से 2, ओके, आई ट्राई टू थिंक, फिक्स्ड ओवरहेड्स पहले राइट ऑफ नहीं होता था, तो जरा सोचो, नाउ आई एम हेलबेंट, राइट ऑफ तो करके ही छोड़ेगा, तो आप जरा सोचो, अगर तू 50,000 राजा इधर ही लिखता रहेगा, पार्ट ऑफ दैट विल स्टार्ट टू गो इनसाइड स्टॉक, तो वो राइट ऑफ नहीं होगा। कोई बोलते सर राइट ऑफ करके दिखाओ, सर ठीक है, अगर राइट ऑफ करने का है तो नॉर्मल कॉमन सेंस है, किधर लिख देने का, COGS के नीचे, COGS के नीचे लिख दोगे तो स्टॉक के अंदर नहीं जाएगा, तो राइट ऑफ हो जाएगा, दैट इज नथिंग बट मार्जिनल कॉस्टिंग। मार्जिनल कॉस्टिंग इज फार सिंपलर, नो एब्जॉर्प्शन रेट, नो एब्जॉर्ब्ड अमाउंट, नो अंडर या ओवर एब्जॉर्प्शन, साल खत्म हुआ, जैसे बाकी सारे खर्चे लिखते हो वैसे ये भी लिख दो, बस ये वाले खर्चे को राइट ऑफ करने का है, अगर राइट ऑफ करने का है तो किधर लिख दोगे, COGS के नीचे, ओके, दैट इज नथिंग बट मार्जिनल कॉस्टिंग फॉर अस, उसके लिए टाइम भी कम लगता है एंड दैट कंसेप्ट इज मोर करेक्ट ऑल्सो, ओके। तो एक काम जरा कर लेते हैं, तुम लोग लिखो, योर फर्स्ट कॉस्ट शीट इज डन, अभी लिखो पार्ट बी, कॉस्ट शीट फॉर द क्वार्टर, अंडर मार्जिनल कॉस्टिंग, हाफ साइड के अंदर हो जाएगा, मैक्स टू मैक्स। तो सुन, लेट्स स्टार्ट इट ऑफ विद वेरिएबल प्रोडक्शन कॉस्ट। अभी वो डीएम डीएल का सीरीज नहीं लिखेंगे, उन सब का टोटल वेरिएबल प्रोडक्शन कॉस्ट ही होता है। चल सुन, तो वेरिएबल प्रोडक्शन कॉस्ट बॉस पहले कितना था, 184,800, तो यहां पे लिख लेना 184,800, तो पर यूनिट कितना आ जाएगा, 840। सुनो, अब सोचो सर फिक्स्ड फैक्ट्री ओवरहेड्स इधर तो नहीं आएगा,
वो किधर आएगा? COGS के नीचे. तो बेटा यही चीज क्या बन जाएगा? फैक्ट्री कॉस्ट. उधर लिख लेना फैक्ट्री कॉस्ट. ऑब्वियसली ये फैक्ट्री कॉस्ट कितने यूनिट्स का है? 220 यूनिट्स. आगे तो यही फैक्ट्री कॉस्ट बन गया. इसके बाद लिखो एड ओपनिंग स्टॉक ऑफ फिनिश गुड्स. वो कितने यूनिट्स का था? 20 यूनिट्स. नेक्स्ट साइन पे लेस क्लोजिंग स्टॉक ऑफ फिनिश गुड्स. वो कितने यूनिट्स का था? 80. तो तुम लोगों को इधर क्या मिल जाएगा? COGS. Obviously, कितने यूनिट्स का? 160. अच्छा, अब मेरे को कई चीजें बराबर से बोलना. मेरे को बोलो क्लोजिंग स्टॉक विल गेट वैल्यूड एट, एक नंबर बोलो, बोलो 840. लिखो इधर 840. तो 840 इनटू कितना यूनिट्स बेटा? 80. 67,200. अच्छा एक और चीज मेरे को बोलो, अगर तुम्हारा वर्किंग नोट 4 वाला अजम्पशंस वैल्यूएशन ऑफ ओपनिंग स्टॉक अभी भी ट्रू है, मेरे को बोलो नाउ योर ओपनिंग स्टॉक विल गेट वैल्यूड एट, एक नंबर बोलना, 800. क्योंकि वैसे भी सेकेंड एंड थर्ड अजम्पशन डोंट मेक एनी सेंस ओनली फॉर मार्जिनल कॉस्टिंग. वैसे भी फिक्स्ड ओवरहेड्स विल नॉट एंटर योर स्टॉक. नो, तो यहां पर कितना आ जाएगा? 800. 800 into 20, 16,000. And मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्वियसली, अगर पर यूनिट निकालने का है प्लीज डिवाइड बाय क्वांटिटी सोल्ड, बट मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग अभी एड फिक्स्ड फैक्ट्री ओवरहेड्स राइट ऑफ करना है. सुनो, याद रखना अभी एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग है ही नहीं, एब्जॉर्प्शन रेट कुछ होता ही नहीं, एब्जॉर्ब्ड अमाउंट कुछ होता ही नहीं, अंडर या ओवर एब्जॉर्प्शन कुछ होता ही नहीं. साल खत्म होएगा, फिक्स्ड ओवरहेड्स मिल जाएगा, राइट ऑफ कर, नेक्स्ट पीरियड की तरफ चल. तो इस साल का एक्चुअल फिक्स्ड फैक्ट्री ओवरहेड्स कितने रुपीज का था? 50,000. अगर पर यूनिट निकालने का बहुत मन कर रहा है, कंट्रोल नहीं हो रहा, देन प्लीज डिवाइड बाय क्वांटिटी सोल्ड टू कंटिन्यू विद द फॉर्मेट. ऑल्दो अगर पर यूनिट नहीं भी करोगे दैट इज ऑल फाइन होगी. ठीक है, आगे एड, बाकी अभी तो कॉपी पेस्ट ही करने का है. एडमिन एंड एसएनडी वेरिएबल एंड फिक्स्ड 67,200, 75,000 कॉस्ट ऑफ सेल्स एंड प्रॉफिट गेट सेल्स. प्रॉफिट बैलेंसिंग फिगर निकाल लो. लिखिए बात सी.
Why there is a difference between answers to A and B? तो यहाँ पे लिख सकते हो reconciliation. So, कोई भी profit figure से start हो जाओ, कोई भी profit figure. Say that and at random I am starting with this. तो यहाँ पे लिख सकते हो profit as per marginal costing. $26,200. So, अभी सोचो यार profits के ना फर्क क्यों है? एक बार जरा स्क्रीन पे देखना. वेरिएबल प्रोडक्शन कॉस्ट इधर भी इतना था, इधर भी इतना था. सेल्स तो बेटा दोनों जगह पे सेम था, जाने दो. एडमिन एंड एसएनडी वो तो दोनों जगह पे सेम थे सर, जाने दो. उसके बाद अगर ध्यान से सोचोगे तो यहाँ पे 44,000 और 6,000 लिखा, लेकिन यहाँ पे भी 50,000 तो लिख ही दिया ना, तो अल्टीमेटली अमाउंट तो सेम है. लेकिन ना इनका पोजीशन बदल गया, उसकी वजह से क्या ऑल्टर हो जाएगा स्टॉक्स? तो जो भी फर्क है स्टॉक का ही फर्क है. और एक कॉमन सेंस चीज है, ऑब्जर्व भी करोगे तो भी समझ में आ जाएगा. सर स्टॉक्स अंडर एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग विल ऑलवेज बी हायर ओनली, क्योंकि उसके ना फिक्स्ड ओवरहेड्स भी जाता है सर. ओके, तो फिर क्लोजिंग स्टॉक अंडर एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग विल बी हायर देन क्लोजिंग स्टॉक अंडर मार्जिनल कॉस्टिंग. सेम वे ओपनिंग स्टॉक विल ऑल्सो बी हायर होने, क्योंकि उसके ना फिक्स्ड ओवरहेड्स भी क्या रहेगा. ओके, सो देयरफॉर इन दिस पर्टिकुलर केस जो भी फर्क है स्टॉक का ही फर्क है. ठीक है, मैंने मार्जिनल कॉस्टिंग से स्टार्ट किया है, मेरे को एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग तक पहुंचना है. तो एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग का क्लोजिंग स्टॉक ज्यादा है, तो एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग का क्लोजिंग स्टॉक ज्यादा है तो उसका प्रॉफिट भी ज्यादा होगा. तो यहां पे लिख सकते हो एड डिफरेंस इन क्लोजिंग स्टॉक. और एक बार ये वाला फिगर निकालना, तुमको बाद में लगेगा सर ये तो पहले भी निकाला था. दोनों क्लोजिंग स्टॉक्स का डिफरेंस मारो. ये वाला फर्क पहले भी निकाला था उनके एलसी, ये कैसे आया था मेरे को जरा याद करवाओ एक बार. 18182 क्या रिप्रेजेंट करता है मेरे को, तुम लोग वो बताओ. नंबर वो जाने दो मेरे को, बोलो व्हाट इज 18182. इट इज दैट पार्ट ऑफ फिक्स्ड ओवरहेड्स व्हिच वेंट इनसाइड योर स्टॉक. तो दिस इज 50,000, आगे कैलकुलेशन बताओ मेरे को. 50,000 आगे बताओ डिवाइडेड बाय 220 into 80. ओके, ये वाला फिगर वही वाला फिगर है जो स्टॉक के अंदर जाएगा, उसी की वजह से तो फर्क होएगा ना यार. ठीक है, तो आगे लेस, अगर क्लोजिंग स्टॉक ज्यादा है तो प्रॉफिट ज्यादा है, लेकिन अगर ओपनिंग स्टॉक ज्यादा है तो प्रॉफिट कम है. सो लेस डिफरेंस इन ओपनिंग स्टॉक. तो ओपनिंग स्टॉक का डिफरेंस बेटा कितने का है? 4,000. This will give you profit as per absorption cost. ये 40382 ही आना चाहिए. चलो सुनो, आप लोग क्वेश्चन नंबर 9 पे आओ एक बार. क्रॉस पॉइंट्स अभी लिखना स्टार्ट कर देना. तो मार्जिनल कॉस्टिंग की उधर लिखो, फिक्स्ड ओवरहेड्स ट्रीटेड एज पीरियड कॉस्ट. फिक्स्ड ओवरहेड्स आर रिटन ऑफ. Profits and dividends are correct.
प्रॉफिट इंक्रीजेज व्हेन, ऑब्वियसली अभी ज़रा सोचो अगर इस सिनारियो के ना कोई बोलता है सर प्रोडक्शन बढ़ाएंगे तो प्रॉफिट बढ़ेगा क्या, नहीं बढ़ेगा, जो मर्जी कर लो वो नहीं बढ़ेगा। तो अगर सपोज मैंने यहाँ पे 220 का 300 भी किया ना, जितना अमाउंट इधर बढ़ाऊंगा एग्जैक्टली उतना ही अमाउंट मेरे क्लोजिंग स्टॉक के अंदर भी बढ़ जाएगा। ओके तो तुम्हारा ये वाला जो पार्ट है सेम ही रहेगा। कोई बोलता है सर फिर प्रॉफिट कैसे बढ़ाएं, सेल्स बढ़ाओ, दैट इज अ नॉर्मल वे हाउ एवरीबॉडी शुड थिंक ऑल्सो। द मोमेंट यू विल इंक्रीज योर सेल्स योर प्रॉफिट विल स्टार्ट टू गेट रियलाइज। ओके वहां पर लिख के रखो प्रॉफिट इंक्रीजेज व्हेन सेल्स इंक्रीजेज। फिफ्थ स्टॉक्स वैल्यूड एट, स्क्रीन पे देखो तुम लोगों ने स्टॉक्स को वैल्यू किया एट विच कॉस्ट, यार वेरिएबल कॉस्ट लिखो, स्टॉक्स वैल्यूड एट वेरिएबल कॉस्ट। अच्छा सुनो, याद रखना तुम लोग ऐसा अकाउंटिंग कभी फाइनेंशियल अकाउंट्स के अंदर नहीं कर सकता। 11th स्टैंडर्ड से लेके आज तक तुम लोगों ने कुछ ऐसा अकाउंट्स बनाया है, अगर ऐसा नहीं बनाया तो तुम लोगों को गलत सिखाया है। सुनो तो तुम्हारा फाइनेंशियल अकाउंट्स, हाँ फाइनेंशियल अकाउंट्स, मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट स्टार्ट्स विद ओपनिंग स्टॉक ऑफ WIP, उसके बाद DM आता है, उसके बाद DL आता है, उसके बाद DE आता है और उसके बाद फैक्ट्री ओवरहेड्स आ जाता है, चाहे फिक्स्ड हो चाहे वेरिएबल हो, सब इधर ही लिखते थे फ्रॉम 11th स्टैंडर्ड। यहाँ पे आ जाता था बाय क्लोजिंग स्टॉक ऑफ WIP। ओके और अब तुम लोग जरा आराम से वो सोच लो, यहाँ पे एक बैलेंसिंग फिगर वो आता था वो ठीक है, लेकिन ऑब्वियसली अगर आप लोग डेबिट साइड पे फैक्ट्री ओवरहेड्स लिखते थे तो कॉमन सेंस है, मतलब वेरिएबल भी इधर ही आता था, फिक्स्ड भी इधर ही आता था। अगर फिक्स्ड ओवरहेड्स इधर ही आता था पार्ट ऑफ दैट विल गो इनसाइड योर WIP स्टॉक। ऑब्वियसली व्हेनेवर फिक्स्ड ओवरहेड्स विल एंटर योर स्टॉक इट इज विच कॉस्टिंग, एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग। ठीक है, तुम लोगों ने आज तक कभी भी फिक्स्ड फैक्ट्री ओवरहेड्स को P&L अकाउंट के अंदर तो नहीं डाला। अगर कभी फिक्स्ड फैक्ट्री ओवरहेड्स को P&L अकाउंट के अंदर डाल देते मतलब दैट वुड बी मार्जिनल कॉस्टिंग। लेकिन क्या था, इंडिया के अंदर एक टाइम पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 2 होता था, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 2 नॉट रिवाइज्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 2, जो May 1st 1999 इट गॉट रिवाइज्ड। जब तक AS2 था तब तक हर कंपनी के पास ऑप्शन था, ईदर यू कैन फॉलो एब्जॉर्प्शन और यू कैन फॉलो मार्जिनल। तो जिसको एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग अच्छा लगता था वो लोग फिक्स्ड फैक्ट्री ओवरहेड्स इधर डाल देते थे, जिनको मार्जिनल कॉस्टिंग अच्छा लगता था वो लोग फिक्स्ड फैक्ट्री ओवरहेड्स इधर डाल देते थे। लेकिन टाइम आया दैट AS2 बिकेम रिवाइज्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 2 एंड दिस वाज विड्रॉन बाय द इंस्टीट्यूट। ओके सो देयरफॉर फ्रॉम दैट टाइम टिल टुडे तुम लोगों ने अपना पढ़ाई 1st of May 1999 के बाद ही स्टार्ट किया है, आई एम होपिंग सो। ओके सो दैट टाइम फ्रॉम योर बर्थ टिल टुडे यू ऑल हैव लर्नड ओनली वन सिंगल थिंग एंड दैट इज नथिंग बट एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग, ऐसा रिवाइज्ड AS2 ने बोला था। ओके सो देयरफॉर आप लोग अकाउंट्स के अंदर जो फॉलो करते हो फाइनेंशियल अकाउंट्स के अंदर वो हमेशा एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग ही है। ठीक है तो याद रखना फिर भी हम लोग तुमको मार्जिनल कॉस्टिंग सिखा रहे हैं मैक्सिमम बिकॉज ऑफ टू रीजंस। फर्स्ट, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स ओनली अप्लाई टू फाइनेंशियल अकाउंट्स, दे डोंट अप्लाई टू कॉस्टिंग। तो कॉस्टिंग के अंदर तो आज भी कॉस्टशीट्स बना सकते हो बेस्ड अपॉन मार्जिनल कॉस्टिंग दैट यू ऑल मेड और बेस्ड अपॉन एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग दैट यू ऑल मेड। ओके बट मेन रीजन व्हाई ICAI हैज पुट मार्जिनल कॉस्टिंग फॉर यू इज बिकॉज इट विल हेल्प यू फॉर डिसीजन मेकिंग, बस। ओके अल्टीमेटली बिजनेस चलाने के लिए अकाउंटेंट नहीं चाहिए, बिजनेस चलाने के लिए दिमाग चाहिए। ओके दिमाग चलाने के लिए नंबर्स चाहिए और नंबर्स करेक्ट आने चाहिए। ओके एंड करेक्ट नंबर्स विल बी ओनली देयर थ्रू मार्जिनल कॉस्टिंग, क्योंकि मार्जिनल कॉस्टिंग इज अ ओनली थिंग दैट एनालाइजेस ट्रू नेचर ऑफ द कॉस्ट। इट सेज फिक्स्ड कॉस्ट इज अ पीरियड कॉस्ट, इट सेज दैट द वेरिएबल कॉस्ट इज अ पर यूनिट कॉस्ट, ब्ला ब्ला ब्ला। ओके दैट इज व्हाट वी आर ट्राइंग टू लर्न। तो आपका जो चैप्टर नंबर 2 है दैट इज डिसीजन मेकिंग, वेयर वी आर ओनली कंसर्न्ड विद, मेको उधर बुक्स ऑफ अकाउंट्स के अंदर कोई इंटरेस्ट ही नहीं है, मेको फॉर्मेट्स के अंदर कोई इंटरेस्ट वो है ही नहीं, बिजनेस के अंदर कुछ सिचुएशन है आप उसको हैंडल करो, बस बात खत्म हो गई। ओके तो एक काम पहले जरा वो कर लो, पॉइंट नंबर 6 अ टेक्निक फॉर लिखो डिसीजन मेकिंग, अ टेक्निक फॉर डिसीजन मेकिंग। सेवेंथ, कैन बी यूज्ड इन लिखो ओनली कॉस्ट अकाउंट्स as revised AS2
does not allow. Bookkeeping through marginal costing. अच्छा सर, क्वेश्चन नंबर 10 के बाद मैंने दो नोट्स वो रखे हुए हैं, ओके, उनमें से एक नोट फर्स्ट, इन एग्जाम्स इट इज बेटर टू फॉलो सप्लीमेंट्री मेथड, ऑल्दो नॉट कंपलसरी बट सप्लीमेंट्री मेथड नो इन एग्जाम्स विल सेव योर टाइम बाय। ये क्वेश्चन आज तुम लोगों ने मेरे साथ फर्स्ट टाइम किया है, अगर कोई तुमको आज घर जाके वो बोलेगा फिर से क्वेश्चन करो तो जरा सोचो, अगर आप लोगों ने ऑलरेडी सोच लिया है सर अपने को ना सप्लीमेंट्री मेथड ही फॉलो करना है तो जरा सोचो, फिर तुम्हारा टाइम बहुत बच सकता है, फिर तुमको 44,000 से अलग से क्या करना है, तुमको 6,000 को अलग से क्या करना है, अगर एब्जॉर्ब्ड अमाउंट भी इधर ही डालना है, अंडर एब्जॉर्प्शन भी इधर ही डालना है, तो आप लोग दोनों के बदले में कौन सा अमाउंट डाल सकते हो, एक्चुअल अमाउंट, वो तो शुरू से मालूम था ना अपने को, ओके, तो फिर क्या हो जाएगा, देखो जरा तुम्हारा वर्किंग नोट 2 भी बच जाएगा, देखो जरा एक बार, वर्किंग नोट 2 के अंदर तुम लोगों ने क्या निकाला था, एब्जॉर्प्शन रेट, और तुम्हारा वर्किंग नोट 3 भी बच जाएगा, क्योंकि वर्किंग नोट 3 के अंदर क्या निकाला था, अंडर या ओवर एब्जॉर्प्शन, अभी एब्जॉर्प्शन रेट निकाल के तुम लोगों ने क्या महान काम किया सर, हम लोगों को एब्जॉर्ब्ड अमाउंट मिला, फिर वर्किंग नोट 3 निकाल के क्या महान काम हुआ, अंडर या ओवर एब्जॉर्प्शन आया, लेकिन दोनों का टोटल स्टिल एक्चुअल अमाउंट नो, तो इससे अच्छा फिर आप डायरेक्टली यहाँ पे एक्चुअल अमाउंट ही लिख देते, अगर आप लोग यहाँ पे 50,000 रुपीज डायरेक्टली लिख ही देते तो तुम लोग को यहाँ पे डायरेक्टली एक ही रेट मिल जाता 227.27, तुम्हारा काम तो तब भी हो ही जाता ना यार, ओके, तो सप्लीमेंट्री मेथड नो विल सेव योर टाइम इन एग्जाम्स, ओके, क्योंकि अगर सोचोगे बोलते सर कॉस्ट ऑफ सेल्स मेथड के अंदर भी तो टाइम बच जाएगा, नहीं, क्योंकि अगर कॉस्ट ऑफ सेल्स मेथड फॉलो करते हो तो जरा सोचो, आपको ये वाला फिगर इधर लिखना है, आगे बोलो, और आपको अंडर या ओवर एब्जॉर्प्शन इधर लिखने का है, फिर आपको वर्किंग नोट 2 और 3 तो बनाने पड़ेगा ना फॉर श्योर, क्योंकि दोज अमाउंट्स हैव टू गेट बाइफर्केट, तुमको समझ में आता है, ओके, सो दैट टाइम तुमको वर्किंग नोट 2 और 3 की जरूरत पड़ी जाएगी, तो अगर सम के अंदर कुछ नहीं लिखा, इट इज ऑलवेज बेटर दैट पुट फॉरवर्ड अ नोट फ्रॉम बिगिनिंग ओनली, वी अज्यूम कंपनी फॉलो सप्लीमेंट्री मेथड एंड दैट यूज इट टू योर एडवांटेज, इन द सेंस कि यहां पे डायरेक्टली आप लोग एक्चुअल अमाउंट लिख सकते हो, बट दिस ऑप्शन प्लीज यू एग्जीक्यूट इफ नथिंग इज टोल्ड इन द क्वेश्चन, इफ इट इज टोल्ड इन द क्वेश्चन फॉलो कॉस्ट ऑफ सेल्स, डोंट राइट डाउन नो, बट सप्लीमेंट्री मेथड विल सेव माय टाइम, ओके, सो दैट टाइम यू प्लीज डू व्हाटएवर द सम सेज, ओके, सो टेक्सटबुक पॉइंट नंबर 1 आफ्टर क्वेश्चन नंबर 10, इन exams it is better to follow supplementary method because aage dekho we can directly write we can directly write actual amount of fixed overheads and ignore working note 2 and 3. Point number 2. Absorption costing and marginal costing will give same book profit if there are, शादी obvious चीज है, पढ़ो उधर क्या लिखा है, if there are no WIP in finished goods stock, अगर stock होता ही नहीं तो जरा सोच, तू फिर fixed overheads इधर लिख या नीचे लिख, कोई फर्क नहीं पड़ता ना, क्योंकि ultimately वो write off तो हो ही जाएगा क्योंकि stock ही नहीं है, ठीक है, तो बस उतना ही, चलो सुनो, योर चैप्टर नंबर 1 इज ऑल टुगेदर डन, नाउ अगर ऐसा क्वेश्चन आएगा अराउंड 12 मार्क के आसपास आ सकता है, व्हाटएवर यू विल हैव डन एज सच, ओके, तो अभी वट एवर इज आर मेजर चैप्टर वी आर जस्ट स्टार्टिंग अवे विद दैट, गिविंग यू द ब्रीफ इंट्रो ऑफ दैट, ओके, सुनो, नाउ इन दिस चैप्टर मेरे को बुक्स ऑफ अकाउंट्स के अंदर कोई इंटरेस्ट नहीं है, मेरे को एक ही चीज के अंदर कोई इंटरेस्ट है, हाउ टू टेक डिसीजन टू रन बिजनेस बेटर, और फ्रेंकली सिचुएशन कैन बी इनफाइनाइट, ओके, सो आई कैनॉट टेल यू कि दिस सिचुएशन दिस सिचुएशन, वो बिजनेस है कैसा भी हो ही सकता है, ठीक है,
So if you want to be doing good from now, okay, especially in this particular part, you have to start to realize ki boss, this is not accounts, okay, this is not format, okay, this is pure common sense. Think like a businessman. If you will like money, you will be good in this chapter. If you like accounts, you will not be good in this chapter, okay, because you will try to think like an accountant, but you have to think like a businessman, okay. So start kar lete hain, aapka bas ek question I have tried to put, taki in this case there is a proper start to it, okay. To suno. Usually all the costs should be broken up into two parts, variable cost, fixed cost. Farak hai, variable cost per unit hota hai, lekin fixed cost ek period ke liye hota hai. Say the period is 1 year, okay. I assume that every cost in this world can be broken up into these two parts. Although aage jaake samajh mein aa jayega ki sir bahut type of cost ho hi sakta hai sir, wo to bas bolne wali baat hai, theek hai. So that time we'll try to see something else. Okay, abhi ke liye there are only two types of cost. Okay, variable cost, fixed cost, theek hai. To sabse pehle suppose I sell 1 unit of my product in the market at the rate of rupees 10. Suppose my variable cost is 8. To har unit ke liye meko kitne rupees ka contribution mil jayega? 2. So selling price minus variable cost will give you contribution of 2 rupees, okay. Contribution in relation to selling price will be called as PV ratio. Your PV ratio will also be called as contribution margin ratio. वैसे PV ratio का full form is profit volume ratio, ठीक है. PV ratio कैसे मिल जाता है? It is contribution upon selling price into 100. तो मेरे example के ना कितना आ जाएगा? 20%. ये 20% का मतलब क्या होता है कि जब भी 100 रुपया का सेल्स कंपनी करेगा तो 80 रुपीस का क्या लग जाएगा? वेरिएबल कॉस्ट. तो कंपनी के हाथ में कितना रुपीस आ जाएगा? 20. ओके, तो पीवी रेशियो एस्टैब्लिशेस अ परसेंटेज रिलेशनशिप बिटवीन कंट्रीब्यूशन एंड सेल्स, ठीक है. याद रखना ये एक यूनिट का डेटा है. अगर मैं 2 यूनिट्स का डेटा भी लूं तो 2 यूनिट बेच के कितना मिल जाएगा? 20. 2 यूनिट का वेरिएबल कॉस्ट कितना? 16. ये कितना हो जाएगा? 4. ये तो 20% ही रहेगा. ये 20% तब तक 20% रहेगा जब तक दो चीजें कांस्टेंट रहेगा. दो चीजें कांस्टेंट मतलब सेलिंग प्राइस और वेरिएबल कॉस्ट. अगर ये बदल गया दिस विल चेंज, अगर ये बदल गया दिस विल चेंज. दोनों बदला, इन एनी केस इट विल चेंज. ओके, सो पीवी रेशियो इज अ कंसेप्ट व्हिच इज इंडिपेंडेंट ऑफ नंबर ऑफ यूनिट्स एंड विल रिमेन कांस्टेंट टिल द टाइम टू थिंग्स आर कांस्टेंट. व्हिच टू थिंग्स? सेलिंग प्राइस एंड वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट. ओके, टेक्स्टबुक क्वेश्चन नंबर 1, व्हाट इज प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो / कंट्रीब्यूशन मार्जिन रेशियो, व्हेन डज इट रिमेन कांस्टेंट? लिखिए जरा प्लीज. देखो, पीवी रेशियो इज इक्वल टू कंट्रीब्यूशन अपॉन सेल्स इनटू 100. फुल स्टॉप. इट रिमेन्स कांस्टेंट टिल SP and VC per unit remain constant. Question number 2. What are 3 assumptions of this chapter? Achha, so I thought कि यार ये तो एक एक यूनिट का डेटा है, लेट मी ट्राई टू थिंक इस साल हम लोग कितना कमाएंगे. तो आप एक काम करो, फिर आप सोचो कि इस साल के अंदर कितना यूनिट्स बनाकर बेचोगे. मेरे को ऐसा लगता है इस साल ना 1000 यूनिट प्रोड्यूस करके बेच देगा, मेरे को ऐसा लग रहा था. प्लीज याद रखना, डिसीजन मेकिंग इज ऑलवेज डन बेस्ड अपॉन वट एवर इज अबाउट टू हैपन. जो हो चुका है उसके बारे में क्या डिसाइड करने का? ओके, यू हैव टू बी थिंकिंग वेदर यू वांट टू फॉल इन लव और नॉट. यू कैन नॉट ट्राई टू थिंक शुड आई वुड हैव फॉलन इन लव और नॉट. ओके, वो पुरानी बात होगी. ओके, थिंक अबाउट फ्यूचर. ओके, तो अपने को जो डिसाइड करने का होता है दैट इज ऑलवेज अबाउट द थिंग दैट इज येट टू हैपन. ओके, तो सुनो, इन दिस केस तो मेरे को लगता था इस साल ना 1000 यूनिट प्रोड्यूस करके बेच देगा. मेरे को प्लीज नंबर्स बोलना, कैलसीज की कोई जरूरत नहीं. मेरे को बोलो इस साल सेल्स कितने रुपीज का होगा?
रुपीज सेल्स कितने रुपीज का हो जाएगा 10,000 हजार यूनिट वो बेचेगा एट द रेट ऑफ रुपीज 10. इस साल का वेरिएबल कॉस्ट का खर्चा कितने रुपीज का हो जाएगा 8,000. तो इस साल कॉन्ट्रीब्यूशन कितने रुपीज का कमा लेगा 2,000. ये 2,000 का कॉन्ट्रीब्यूशन तीन तरीके से निकाल के दे सकता था. दिस माइनस दिस फर्स्ट ऑप्शन. सर हर यूनिट के पीछे 2 रुपया कमाता है, हजार के पीछे कितना कमा लेगा 2,000. ऐसा भी निकाल सकते थे. थर्ड पीवी रेशो यूज करो. सर माई पीवी रेशो इज 20% ऑफ सेल्स. तो इफ सेल्स इज 10,000 उसका 20% विल बी योर कॉन्ट्रीब्यूशन. ठीक है, याद रखना कॉन्ट्रीब्यूशन का मतलब क्या होता है. सर एक एक यूनिट बेच बेच के 2-2 रुपया जमा करता गया. सर 1,000 यूनिट बेच के 2,000 रुपया तो जमा हो जाएगा, लेकिन 2,000 रुपया मैं उड़ा नहीं सकता क्योंकि सर एक और खर्चा अभी तक मीट करना बाकी है. कौन सा? फिक्स्ड कॉस्ट. बॉस मैं फिक्स्ड कॉस्ट इधर नहीं लिख सकता था. क्यों? क्योंकि फिक्स्ड कॉस्ट हर यूनिट के लिए नहीं लगता, वो तो इन ऑल लगता है. ओके, सो देयरफॉर फिक्स्ड कॉस्ट मेरे को लगता है इस साल 1,500 रुपए का लगेगा. ओके, तो इस साल आपका जो प्रॉफिट है कितने रुपीज का हो जाएगा 500. ओके, ध्यान से सोचना तो समझ में आएगा. सर दिस दिस एंड दिस आर पर यूनिट कॉन्सेप्ट्स, वेयर एज द लास्ट टू थिंग्स आर पीरियड कॉन्सेप्ट्स. उसका मतलब क्या होता है? सेल्स, जरा सोचो आप लोगों ने जब 10,000 अपने मन में कंप्यूट करके मेरे को बोला, आप लोगों ने सेल्स कैसे कंप्यूट किया? नंबर ऑफ यूनिट्स इनटू सेलिंग प्राइस. कल को अगर एक और यूनिट मेरा बनाकर बिकेगा तो 10 रुपए एक्स्ट्रा मेरे को मिलेगा ना यार. अगर मेरा एक और यूनिट बनेगा, आगे बोलो, मेरा 8 रुपए का खर्चा और होगा. अगर मैं एक और यूनिट और प्रोड्यूस करके बेचूंगा तो मेरा 2 रुपया और मेरे को तो वो मिलेगा. ओके, तो याद रखना इन दिस पर्टिकुलर केस दीज थ्री थिंग्स आर ऑलवेज पर यूनिट कॉन्सेप्ट्स. ओके, दे आर डिपेंडेंट अपॉन नंबर ऑफ यूनिट्स. इफ टुमारो नंबर ऑफ यूनिट्स विल चेंज, दीज फिगर्स विल डायरेक्टली चेंज यार. ओके, अगर कल को मैं तुमको ये बोलता हूं 1,000 नहीं बिकेगा 2,000 बिकेगा, तो दिस विल डबल, दिस विल डबल, दिस विल ऑल्सो डबल. ये कॉमन सेंस चीजें हैं. ओके, अच्छा लेकिन अभी तुम लोग जरा सोच के बोलना, 1,000 यूनिट बिकेगा तो 500 रुपए का प्रॉफिट आएगा. ओके, मेरे को बोलो अगर 1,001 यूनिट बिकेगा तो प्रॉफिट कितने का आएगा? बोलो 502. क्यों? एक और यूनिट बिकेगा 10 रुपए और मिलेगा, 8 रुपए का मेरा और खर्चा होएगा, 2 रुपए मेरे को और मिलेगा. By default, fixed cost will remain constant. ऐसा कोई रूल नहीं है कि सर फिक्स कॉस्ट हमेशा कॉन्स्टेंट ही रहता है, नहीं. लेकिन अगर फिक्स कॉस्ट बदलने वाला होगा, सम बोल देगा. ओके, एग्जाम्पल सपोज तुम्हारे बैच में 100 बच्चे लोग आए. ओके, तो रेंट तो सेम ही रहेगा. अगर 150 आते मैं बोलूंगा एक के ऊपर एक वो बैठे हो. ओके, सपोज वो 200 आ गए मैं बोलेगा कि नीचे बैठ जाओ. ओके, अगर वो 300 आ गए मैं बोलेगा कि लेट जाओ अगर फिर. ओके, लेकिन अगर 1,000 आ गए तो देन आई विल टेक माई थिएटर ऑन रेंट अगेन. ओके, एट दैट पर्टिकुलर टाइम माई फिक्स कॉस्ट विल इंक्रीज. No? Okay. लेकिन अगर ऐसा होगा तो सम तुमको बताएगा कि भाई इतने यूनिट्स के लिए अभी तुम्हारा फिक्स्ड कॉस्ट बढ़ने वाला है. अगर सम ने बोला कि फिक्स्ड कॉस्ट बढ़ रहा है तो बढ़ रहा है, वरना बाय डिफॉल्ट इट विल रिमेन सेम ओनली. ओके, सो देयरफॉर अनलेस एंड अंटिल टोल्ड फिक्स्ड कॉस्ट विल रिमेन कांस्टेंट ओनली. सो देयरफॉर जो आपको एक्स्ट्रा 2 रुपया मिल रहा है दैट विल ऐड टू योर प्रॉफिट ऑल्सो. ठीक है, इसी कंसेप्ट को कंटिन्यू करो. किसने मेरे को बोला सर 1,000 यूनिट बेचेगा तो 500 का प्रॉफिट? मैं बोलता हूँ हाँ. तो बोलते हैं सर 2,000 यूनिट बेचेगा तो कितने का प्रॉफिट? मेरे को सोच समझ के बोलना आराम से. मेरे को बोलो 2,000 यूनिट बेचेगा तो बेटा कितने का प्रॉफिट? एक नंबर बोलना बस, कैलसी की तुम लोगों को कोई जरूरत नहीं है. 2,500. जरा सोचो अगर सपोज फॉर अ स्मॉल एग्जाम्पल मेरा यूनिट्स डबल अप हो गया तो बेटा ये भी डबल अप होएगा, ये भी डबल अप होएगा, ये भी डबल अप होएगा. क्या मैंने तुमको ऐसा बोला कि फिक्स कॉस्ट डबल होएगा? मेरे मुंह से कुछ ऐसा निकला नहीं ना. सो देयरफॉर फिक्स कॉस्ट विल रिमेन कांस्टेंट ओनली. तो फिक्स कॉस्ट पहले कितना था 1,500, अभी भी कितना रहेगा 1,500. सो 4,000 न्यू कॉन्ट्रीब्यूशन माइनस 1,500 विल गिव यू 2,500. तो याद रखना एक कैलकुलेशन जिंदगी में कोई सब्जेक्ट के लिए नहीं करना. सर इतना यूनिट्स तो इतना प्रॉफिट, इतना यूनिट्स तो कितना प्रॉफिट. ओके, ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि बीच में क्या कॉन्स्टेंट रह जाएगा? फिक्स्ड कॉस्ट. ठीक है, तो आपको उसका इंपैक्ट फिर से कंप्यूट करना पड़ेगा. आप लोग फिर से नया स्टेटमेंट बनाओ, फिर से आंसर निकालो. हाँ, एक चीज बोल सकता हूं, इफ यूनिट्स विल डबल दिस विल डबल दिस विल डबल दिस विल डबल. ओके, बट ऑब्वियसली फिक्स्ड कॉस्ट विल नेवर एवर बी प्रोपोर्शनेट. तो आप फिक्स्ड कॉस्ट कंप्यूट करके ही पता चलेगा क्या होगा. ठीक है, टेक्स्ट बुक यानी लिखो क्वेश्चन नंबर 2. What are normal 3 assumptions of this chapter? मैंने वो किधर ना किधर डिस्कस वो कर लिया, बस तुमको मेरे को बोल के लिखना है. एक मिनट,
जब मैंने तुम लोग को बोला 1000 यूनिट बना के बेचेगा 500 का प्रॉफिट, फिर तुमको पूछा 1001 यूनिट बना के बेचेगा, तुम लोगों ने बोला 502 का प्रॉफिट, जब तुम लोगों ने 502 बोला मेरे को, तुम लोगों ने दिमाग के ना तीन अजम्पशन मारे मेरे को। बोलो तीन अजम्पशन क्या मारे, दिमाग से बाहर निकालो। सर सेलिंग प्राइस कॉन्स्टेंट ही रहेगा, आगे बोलो वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट कॉन्स्टेंट ही रहेगा, तीसरा बोलो फिक्स्ड कॉस्ट विल रिमेन कॉन्स्टेंट, ठीक है। दीज आर नॉर्मल थ्री अजम्पशंस, इफ दीज अजम्पशंस हैव टू बी ब्रोकन सम हैज टू टेल यू। एग्जाम्पल, तुम लोगों ने क्रैश कोर्स के लिए कुछ पैसा दिया है, ओके, अभी सपोज एक और स्टूडेंट आएगा तो मेरे दिमाग में क्या आएगा, इससे भी उतना ही फीस लेगा जितना तुम लोगों से लेगा, ओके, तो बाय डिफॉल्ट सेलिंग प्राइसेस कांस्टेंट होंगी, उसके लिए भी बुक्स का खर्चा उतना ही होएगा जितना वो तुम्हारे लिए हुआ है, ओके, एंड रेंट विल रिमेन सेम होनी नो, ओके, इफ दीज अजम्पशंस हैव टू बी ब्रोकन, ओके, सम हैज टू टेल यू दैट दीज अजम्पशंस आर नॉट ट्रू, ओके, वरना बाय डिफॉल्ट सेलिंग प्राइस वही रहता है। फॉर अ स्मॉल एग्जाम्पल, अभी सपोज जो नया स्टूडेंट वो आ रहा है, ओके, मेरे को प्राइम मिनिस्टर ने फोन किया कि ये मेरा बेटा है इसको डिस्काउंट दो, ओके, तो देन लेकिन अगर ऐसा होगा दे विल knowing the question that Mr. Narendra Modi called Mr. Anuj Jalota to give a discount, okay, agar aisa hoega some will tell you that, okay, now don't try to think how will Narendra Modi have a kid, okay, that discussion was not about that, okay, but if suppose that change has to happen, some will tell you, no, that give discount to this particular guy, unless until we say that particular thing in the question, obviously selling price wahi rahega, VC per unit wahi rahega, fixed cost wahi rahega, teen fill in the blanks karo, SP is constant, VC per unit is constant. Third, FC is constant. अच्छा, first two के उधर एक bracket है, वो bracket का right hand side आपको complete करना है. If SP and VC per unit are constant, then दो चीजें और बोलो. Contribution per unit भी constant रहेगा. और एक और चीज भी बोलो. PV ratio will also be constant. चलो सुनो, अब यही वाला डेटा वो लेते हैं ताकि थिंग्स कैन बी डन बिट फास्ट यार। सुनो मेरे को जरा बोलो, 1000 यूनिट प्रोड्यूस करके बेचेगा तो कितने का प्रॉफिट मैं कमा लूंगा, 500। मेरे को लग रहा था नहीं नहीं नहीं, मेरे को ये तो पहले वो बता दो 500 रुपए का प्रॉफिट तो बहुत बात की बात है, मेरे को ये तो पहले बता दो जीरो प्रॉफिट कमाने के लिए कितना यूनिट्स बेचना पड़ेगा, इधर कुछ बताओ, अगर मेरे को जीरो प्रॉफिट चाहिए तो मेरे को कितना यूनिट्स बेचना पड़ेगा, 750। Obviously मेरे को zero profit चाहिए after meeting my fixed cost। एक फंडा याद रखना that will help you। एक एक यूनिट बेच के जो कमाते हो that is contribution। Contribution के against एक चार्ज होता है किस चीज का, fixed cost का, उसके बाद जो बच जाएगा that is your profit। तो अगर तुमको zero profit चाहिए, you want zero profit after bloody meeting और fixed cost दो, तो fixed cost कैसे meet करेगा, तो सर contribution कमा 1500 रुपए का, हर यूनिट कितना रुपीज कमाई करके दे देगा, 2 रुपया, तो 1500 रुपया कमाने के लिए कितना यूनिट्स बेचना पड़ेगा, 750 यूनिट्स बेचना मतलब 7500 रुपीज का सेल्स करना, मतलब 6000 रुपीज का वेरिएबल कॉस्ट का खर्चा करना। 7500 इज पॉपुलरली कॉल्ड एज ब्रेक इवन सेल्स, दिस इज कॉल्ड एज ब्रेक इवन पॉइंट इन यूनिट्स। व्हाट डू यू मीन बाय ब्रेक इवन पॉइंट, इज अ लेवल ऑफ सेल्स एट विच कंपनी अर्न्स कितना प्रॉफिट, जीरो। ऑब्वियसली बिजनेस कर रहे हो ना, तेरे को तेरा ब्रेक इवन पॉइंट तो मालूम होना चाहिए, वरना तू बर्बाद ही होता रहेगा, ओके। फॉर अ स्मॉल एग्जाम्पल, मेरा एक जो नॉर्मल बैच है, ओके, अभी आई ट्राई टू थिंक कि लाइक यू नो मेरा एक फिक्स्ड कॉस्ट है, मेरा ये है, मेरा वो वाला कॉस्ट है, उसके हिसाब से मैंने ब्रेक इवन पॉइंट कंप्यूट किया। सपोज मेरा ब्रेक इवन पॉइंट आया से इन दिस केस से 400 स्टूडेंट्स, ओके, तो उसका मतलब क्या है कि बेटा अगर 400 बच्चे लोग आए तो आगे बोलो जीरो प्रॉफिट होएगा। मेरे को जरा बोलो, अगर 750 से ज्यादा आ गए तो प्रॉफिट होएगा, 750 से कम आ गए तो लॉस हो जाएगा। सो 750 इन दिस केस विल ऑलवेज बी योर फर्स्ट टारगेट। फॉर मी सपोज टू रन अ बैच आई विल रिक्वायर मिनिमम कितना स्टूडेंट्स यार, 400 आता है तो आई वुड लाइक टू रन द बैच, ओके। अच्छा,
अब मेरे को इस कंपनी का ये वाला डेटा के हिसाब से जरा बोलो, मैं सोच रहा था इस साल कितना प्रॉफिट कमाएगा, पहले तो एस्टिमेट कर कितना यूनिट्स बेचेगा। मेरे को लगता था डॉट इस साल 750 यूनिट बेच देगा, मेरे को बोलो तो इस साल कितना प्रॉफिट कमाएगा, जीरो। मेरे को लगता था नहीं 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 मैं ना 751 यूनिट्स तो बेच डालेगा, मेरे को बोलो कितना प्रॉफिट कमाएगा, टू। मेरे को लगता था नहीं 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 749 यूनिट्स ही बेच पाएगा तो लॉस ऑफ रुपीज टू। तो जरा सोचो व्हाट इज 750, इट इज अ मिनिमम नंबर ऑफ यूनिट्स दैट यू हैव टू सेल टू इंश्योर दैट यू गेट सम प्रॉफिट इन योर माइंड, ठीक है। याद रखना 750 शुड बी अ नंबर दैट एवरी बिजनेसमैन शुड ऑलवेज नो कि भाई मेरा ब्रेक इवन पॉइंट क्या है। सपोज ये कंपनी मेरा कंपनी था एंड आई वॉज ट्राइंग टू थिंक यार ब्रेक इवन पॉइंट 750 है, ठीक है। फिर मैं सोच रहा था नहीं ये वाला बिजनेस स्टार्ट करते हैं, तो मैंने एस्टिमेट किया फर्स्ट ईयर कितना यूनिट्स बेचेगा। मेरे को लगा फर्स्ट ईयर ना 400 यूनिट बेच पाएगा, तो फर्स्ट ईयर के ना तो लॉस ही होएगा बिकॉज 400 इज बिलो 750। लेकिन ऑब्वियसली फर्स्ट ईयर लॉस हो सकता है यार, ओके। अभी अगर उतना भी जिगर नहीं है टू बेयर अ लॉस फिर तो बिजनेस मत कर, तू जॉब कर जाके, ओके। तो फर्स्ट ईयर के अंदर लॉस हो सकता है, मेरे को लगा सेकेंड ईयर ना बिजनेस विल पिकअप 600 यूनिट्स आई विल सेल, तो नेक्स्ट ईयर भी लॉस ही होएगा। फिर मेरे को लगा थर्ड ईयर ना 749 यूनिट्स बेच पाएगा, थर्ड ईयर के अंदर भी लॉस ही होएगा लेकिन 2 रुपए का लॉस होएगा। फिर मेरे को लग रहा था फोर्थ ईयर के अंदर सम अदर कॉम्पिटिटर विल कम, माय सेल्स विल फॉल डाउन टू 200 यूनिट्स। ले इफ इन एनी ईयर यू कैन नॉट इवन टच दिस पर्टिकुलर थिंग, इट इज बेटर टू शट डाउन योर बिजनेस। तो ऐसा बिजनेस ही मत कर जब तू ब्रेक इवन पॉइंट ना टच वो कर सके। आई एम नॉट सेइंग हर साल 750 टच कर, बट आई एम सेइंग आफ्टर फ्यू ईयर्स यू शुड बी एबल टू कंफर्टेबली टच 750, वरना देयर विल बी लॉसेस एवरी ईयर, ओके। सो 750 मेनी टाइम्स इज ऑल्सो कॉल्ड एज परमानेंट शट डाउन पॉइंट। अगर आप लोग इतना भी यूनिट्स लॉन्ग टर्म एवरेज के तौर पर नहीं बेच सकते एवरी ईयर, इट इज बेटर टू शट डाउन योर बिजनेस। सो इफ दे विल एवर आस्क यू कंप्यूट परमानेंट शट डाउन पॉइंट, बॉस इट इज नथिंग बट ब्रेक इवन पॉइंट ओनली, ओके। टेक्स्टबुक क्वेश्चन नंबर 3, व्हाट इज ब्रेक इवन पॉइंट, आगे लिख के रखो स्लैश परमानेंट शटडाउन पॉइंट। आगे जरा पढ़ो, इट इज अ लेवल ऑफ सेल्स एट विच, क्या लिखा हुआ है बेटा, एट विच प्रॉफिट इज जीरो। अभी एक चीज तुमको समझ में आएगा, एक चीज अभी तुमको समझ में नहीं आएगा। इफ देर आर ओनली टू टाइप्स ऑफ कॉस्ट देन, पढ़ो उधर क्या लिखा है, कॉन्ट्रीब्यूशन इज इक्वल टू फिक्स कॉस्ट। स्क्रीन पे देखो, ऑब्वियसली प्रॉफिट बेटा जीरो का भी आएगा व्हेन कॉन्ट्रीब्यूशन इज इक्वल टू फिक्स कॉस्ट। आगे और तुमको समझ में आएगा, सेल्स इज इक्वल टू टोटल कॉस्ट, अगर सेल्स और टोटल कॉस्ट सेम हो गए तो ऑब्वियसली प्रॉफिट कितना आ जाएगा, जीरो। लेकिन याद रखना ये जो फर्स्ट वाला एक्सप्लेनेशन है ना, कॉन्ट्रीब्यूशन इज इक्वल टू फिक्स्ड कॉस्ट, ये आईपीसीसी तक चलता है बिकॉज एवरी कॉस्ट माइट नॉट बी एबल टू गेट ब्रोकन अप इनटू फिक्स्ड और वेरिएबल, ओके। तो अगर कोई और टाइप ऑफ कॉस्ट आएगा जो अपने सम्स के ना आना स्टार्ट हो जाएगा आफ्टर सम टाइम, सो दैट टाइम दैट एक्सप्लेनेशन विल नॉट बी होल्डिंग ट्रू, ओके। एट दैट टाइम आई विल स्टिल रिमेंबर ब्रेक इवन पॉइंट का क्रक्स क्या होता है, प्रॉफिट शुड बी कितना, जीरो, एंड फॉर दैट वॉट एवर यू हैव टू डू यू डू, ओके। तो इसलिए मैंने नेक्स्ट टाइम पे ना एक चीज वो लिख के रखे, वो तुमको बाद में ही समझ में आएगा जब भी क्वेश्चन वो करेंगे। इफ देर इज सेमी वेरिएबल cost also, then sales is equal to total cost, ठीक है? We will see that particular thing in the questions only, ठीक है? आगे चलते हैं, सुनो, स्क्रीन पे जरा देखो, मेरे को लगता था 1000 यूनिट तो बेचे डालेगा, 1000 के अंदर से पहला 750 यूनिट्स तेरे को उतना कॉन्ट्रीब्यूशन देगा ताकि आगे बोलो फिक्स्ड कॉस्ट मीट हो जाए। मतलब 750 के ऊपर आप और कितना बेचोगे, 250 यूनिट्स बेच के मेरे को बोलो पैसा कितना कमा लोगे, 500, एवरी यूनिट विल गिव यू $2 नो। मेरे को बोलो कितना फिक्स कॉस्ट मीट करना रह गया है, जीरो। सर फिक्स कॉस्ट तो ऑलरेडी मीट हो गया, तो ये 500 रुपया तुम्हारा क्या बन जाएगा, प्रॉफिट। 250 यूनिट बेचना इस 2500 रुपए का सेल्स करना, इट इज ऑल्सो 2000 रुपए के वेरिएबल कॉस्ट का खर्चा करना, ओके। What is 750 break even point? So what is 250 margin of safety? How much you are safe? समझ में आएगा, you will be only safe if you are above break even point, no? If you are below break even point, तो मतलब you are not safe. तो आप break even point के कितना ऊपर हो, that is nothing but margin of safety. मेरे को दो lines complete करके वो दे देना, that is summary of whatever I have discussed. Break even point तक तू उतना contribution कमा लेता है ताकि तेरा क्या meet हो जाए, fixed cost.
तो बाकी यूनिट्स बेच के तू जो भी कंट्रीब्यूशन कमाएगा आगे बोलो वो तेरा प्रॉफिट बन जाएगा क्योंकि तेरा फिक्स्ड कॉस्ट मीट हो चुका है. ओके, क्वेश्चन नंबर 4, व्हाट इज मार्जिन ऑफ सेफ्टी. और एक एक्स्ट्रा चीज भी है, मार्जिन ऑफ सेफ्टी रेशियो. मार्जिन ऑफ सेफ्टी का मतलब क्या होता है पढ़ो, इट इज सेल्स बियॉन्ड ब्रेक इवन सेल्स. ठीक है, मार्जिन ऑफ सेफ्टी रेशियो बस याद रख लेना, इट इज मार्जिन ऑफ सेफ्टी अपॉन सेल्स इनटू 100. एग्जांपल अगर स्क्रीन की तरफ वो देखोगे तो अगर कोई इस क्वेश्चन के ना मेरे को बोलता मार्जिन ऑफ सेफ्टी रेशियो निकाल के दो, तो इट इज मार्जिन ऑफ सेफ्टी अपॉन सेल्स इनटू 100. इन माय एग्जांपल दैट बी 25%. ठीक है, अगर कभी पूछा तो. चलो अभी ना जो भी तुम लोगों ने और मैंने बात किया है उसका एक समरी टेक्स्ट बुक के अंदर वो बना लेते हैं ताकि यू ऑल रिमेम्बर इट. ओके, तो सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड क्वेश्चन नंबर 5, सेल्स इनटू पीवी रेशियो वॉस ऑलवेज विल गिव यू व्हाट यार कॉन्ट्रीब्यूशन. ओके, वो लिखा हुआ है. सेल्स का बेटा दो पार्ट होता है, क्या दो पार्ट, ब्रेक इवन सेल्स एंड मार्जिन ऑफ सेफ्टी. लिखो अच्छा सुनो, लेट्स एक्सप्रेस एवरीथिंग इन टर्म्स ऑफ रूपीज. माय ओनली रीजन इज आई वांट टू बी यूजिंग पीवी रेशियो और कुछ नहीं है. सुनो, वैसे अगर पीवी रेशियो सपोज 20% है तो 20% का मतलब क्या होता है, जब भी 100 रुपया का सेल्स करेगा 20 रुपए का कॉन्ट्रीब्यूशन कमाएगा. तो बेटा ये भी तेरा सेल्स है, ये भी तेरा सेल्स ही है. जब ये वाला भी सेल्स करेगा पीवी रेशियो के रेट से कॉन्ट्रीब्यूशन कमाएगा, ये भी सेल्स करेगा पीवी रेशियो के रेट से कॉन्ट्रीब्यूशन कमाएगा. लेकिन मेरे को दो चीजें जरा बताओ, ये वाला सेल्स करके उतना कॉन्ट्रीब्यूशन कमा लेगा ताकि तेरा मीट हो जाए, तो बाकी सेल्स करके तू जो भी कॉन्ट्रीब्यूशन कमा रहे वो तेरा क्या बन जाएगा, प्रॉफिट. ये लिख लो तुम लोग. अच्छा सर, नाउ इंस्टेड ऑफ थिंकिंग लाइक दिस वी कैन ऑल्सो ट्राई टू थिंक एवरीथिंग इन टर्म्स ऑफ नंबर ऑफ यूनिट्स. तो मैंने दूसरा वाला चार्ट भी बनाया है, जितना भी यूनिट्स बेचोगे इनटू कंट्रीब्यूशन पर यूनिट वो आपको क्या दे देगा, टोटल कंट्रीब्यूशन. लेकिन जितना भी यूनिट्स बेचोगे उसका दो पार्ट जरा करो, ब्रेक इवन पॉइंट मार्जिन ऑफ सेफ्टी बट एक्सप्रेस्ड इन टर्म्स ऑफ यूनिट्स. अच्छा, जब भी एक यूनिट बेचोगे 2 रुपया कमाओगे मेरे वाले एग्जांपल के हिसाब से. तो बेटा यहां पर भी यूनिट्स बेच रहे हो, यहां पर भी यूनिट्स बेच रहे हो. मेरे को बोलो ब्रेक इवन पॉइंट तक एग्जैक्टली उतना यूनिट्स बेच दोगे और उतना कमा लोगे ताकि तुम्हारा क्या मीट हो जाए बेटा, फिक्स्ड कॉस्ट. तो बाकी के ऊपर जो भी कमा रहे हो वो तुम्हारा क्या बन जाएगा, प्रॉफिट.